So today's topic, as we know it, is Discover the Manual of Life, right? And it is majorly about there are different ways to accumulate knowledge, right? And we'll understand ki kitne different ways hote hain. There are three different ways, we'll understand that. And then we'll understand probably ki how, what are the different ways, how do you get that knowledge? And then what is the best way of which you can get the knowledge, and hum kuch conclusions pe niklenge, right? So let us start and probably hum the summary discuss karenge aage. So ye sabko pata hota hai, right? Ki there are in Vedas, there are a lot of things which are said, which have been proven later by science, right? For example, we know that very early, we know that plants have life and it is written in Vedas, and this was believed. But until unless Jagdish Chandra Bose discovered that plants have life with an experiment ki plants us taraf jate hain jis taraf light aati hai window ki, tab tak the scientists believe that the plants didn't have life. So whatever is the non-living thing didn't have life. But the Vedas ne kaafi pehle se achar aur achar ke baare mein bataya hua hai, which is immovable living things, and uske baare mein detail mein bataya ki how this non-living things also, non-movable things bhi hai, but they also have life. It's not necessary that if something is moving, that only has life. And this was proven later. Bolne ka matlab ye hai, ki aise kaafi saari cheeze hai, jo baad mein proof ki hai science ne, but iska matlab nahi hai ki wo truth nahi hai, right? It means ki aaj hume nahi pata uske baare mein, but kal ko maybe pata chal jayega. Which means कि वेदास में बहुत सारी चीजें लिखी हुई हैं जो आज हमें नहीं लग रहा है कि सही है गलत है, बिकॉज हमने अब तक उसको प्रूव नहीं किया, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो चीज एग्जिस्ट नहीं करती या वो चीज होती नहीं है, राइट? फॉर एग्जाम्पल एम्ब्रॉयोलॉजी के बारे में अगर आप पढ़ोगे तो थर्ड कैंटो में श्रीमद भागवतम के, विच इज द प्रीक्वल टू भगवद गीता, उसके अंदर बहुत डिटेल में लिखा हुआ है स्टेप बाय स्टेप हाउ फ्रॉम जैसे एक सीमेन और वो मिलते हैं, उसके बाद हाउ द होल बेबी गेट्स क्रिएटेड इन द वूम ऑफ अ मदर. And that is so, so detailed described with the verses. So ye sari cheeze bhi embryology abhi last 200, 300 years mein humne discover ki hongi acche se, pura detail mein samajh mein aaya hoga with the sonar coming in and everything. But ye kafi ages se, at least 5000 years pehle, jab usse pehle hi pata tha, but 5000 years pehle jab Vedvyas ji ne likha usko, tab se hume at least on written form pata hai wo, right? Fir cow dung and cow products have antiseptic properties. This was something which people mocked about, right? But now there are so many research papers on it that it has antiseptic properties, and it has been used in medicines and whatnot today, right? Then there is Ayurveda, there is yoga, there is Vastu Shastra, organic farming, Sanskrit language, good for AI, and Vedic cosmography. Indian metallurgy के बारे में काफी सारी चीजें बताई हैं ancient Vedas में. So there are so many things which we didn't knew about. Yeah, they still mock it, right? But yeah, mock करने से मतलब किसी का मजाक उड़ाने से आप सच को दबा तो नहीं सकते हो, right? सच सच ही रहने वाला है, right? So basically there are so many different things around जिसके बारे में हमें कितना depth में knowledge है. Let's say वो मतलब medicine से लेके टिल एम्ब्रॉयोलॉजी, बायोलॉजी, प्लांट्स के बारे में, आयुर्वेदा के बारे में, योगा के बारे में, हाउ इट इज कम्प्लीट फॉर द बॉडी. इट्स नॉट जस्ट फॉर बॉडी, लाइक यू हैव एक्सरसाइजेस, बट इट्स फॉर द होल माइंड, बॉडी एंड सोल. दैट इज वॉट इट इज, अ फिजिकल एक्टिविटी विच रिजुविनेट्स माइंड, बॉडी एंड सोल. सो काफी सारी चीजों के बारे में काफी डिटेल में वामन शास्त्र, विमान शास्त्र है हमारे पास, राइट? सो ये सारी चीजें, संस्कृत लैंग्वेज इज सच अ ग्रेट लैंग्वेज फॉर प्रोग्रामिंग, राइट? दैट इज ऑल्सो अ रिसर्च पेपर बाय रिक ब्रिक्स. तो ऑर्गेनिक फार्मिंग अभी हम लोग उसके ऊपर टर्न कर रहे हैं, बट इसके बारे में कितना अच्छे से पहले से डिस्क्राइब्ड है, बट हम गलत जाके फिर सही कर रहे हैं. इट्स सो मेनी थिंग्स आर देयर इन द वेदास व्हिच वाज ऑलरेडी देयर एंड डिस्कवर्ड, बट अनटिल अनलेस वी रिसर्च्ड एंड प्रूव्ड इट, एंड अनटिल अनलेस हम उसको बिलीव नहीं करते. बट इसका मतलब ये नहीं कि जो भी चीजें लिखी हैं वो गलत है, राइट? सो जैसे कि आपको पता है वैदिक मैथमेटिक्स, राइट? तो वैदिक मैथमेटिक्स में there are so many different things and formulas and मतलब कितने सारे tips and tricks होते हैं जिसकी वजह से आप mathematical calculations कितना fast कर सकते हो, right? So there are so many things which are in the Vedas which are so practical in everyday life,
which is not just theorizing something, but it is something which is so practical in everyday life, right? So yeah, so what we'll discuss about in today's session, we'll discuss about a story of 6 blind men and one wise man. So ye hum log pura conclusion mein dekhenge iske bare mein. Then we'll see about there are 3 ways to gain knowledge and why do we gain knowledge in the first place. Then we'll see 4 defects that lead to imperfect knowledge. Hamare andar kuch 4 defects hain jiske wajah se hum imperfect knowledge ko gain karte hain. And then we'll see about some of the scientific research theories which can it offer complete knowledge. Jo bhi scientific theory and researches hain, can it be all in all to to summarize ki whatever we know about things, or there is something beyond also. And then we'll see about the Vedas offer perfect and complete knowledge and how is that the case. That is the summary of this session that we'll understand and what detail hum scientifically and logically dekhenge. Okay, to start with 6 blind men and one wise man ka story hai. So isme hota kya hai ki aap dekhoge ki ye 6 andhe aadmi hai, blind men hai, right? And when they touch the elephant, they are seeing things from a very local perspective, right? And matlab agar kisi ne, let's say uska sund pakda, right, the teeth of the elephant, तो उसको वो एज अ स्नेक देख रहा है, सॉरी उसको एज अ क्या नाम है, मतलब अगर कोई सून पकड़ रहा है उसको एज अ स्नेक देख रहा है, कोई उसका अगर पूछ पकड़ रहा है उसको लग रहा है ये सांप है, मतलब ये रस्सी है, कोई उसका कान पकड़ रहा है तो उसको लग रहा है कि दिस इज एन एक्स, समवन इज टचिंग हिज द होल बेली पार्ट देन इज थिंकिंग कि यार एक बहुत बड़ा सा दीवार है, राइट, एंड देन समवन इज टचिंग इज जो उसके दांत होते हैं उसको लग रहा है कि बहुत बड़ा सा एरो या फिर भाला ऐसा कुछ है, right? And if someone is touching his legs, to usko lag raha hai ki tree ka ek trunk hai jisko main gale laga sakta hu, right? So what do you think is are they right or are they wrong? Can you write it in the chat? What do you think, are they right or are they wrong? Why matlab unko to jo dikh raha hai wo usko sahi maan rahe hai na, matlab unko to ye unko to जो भी जो सेंस परसेप्शन से उनको पता चल रहा है, दे आर राइट अकॉर्डिंग टू देम, बट अकॉर्डिंग टू द होल पर्सपेक्टिव दे आर रॉन्ग, राइट? सो एंटायरिटी में दे आर रॉन्ग, बट ऑन द लोकल लेवल दे आर राइट, राइट? सो इसका मतलब ये है कि काफी सारी चीजें आपको लगेगी, आप परसीव करोगे उसको, इन रियालिटी ऑल्सो इट हैपन्स कि आप काफी सारी चीजें परसीव करते हो और रियालिटी में आपको लग रहा है कि जो मैं देख रहा हूँ वो सच है, हम इसके बारे में आगे देखेंगे, और लेकिन वो इन रियलिटी अगर आप टोटालिटी में देखोगे तो वो गलत होती है, राइट? सो विच मींस, तो इसके बारे में हम और डिटेल में इसका कंक्लूजन देंगे कि इस 6 मेंस को कैसे सही नॉलेज मिल पाएगा, राइट? एंड दैट वुड बी द कंक्लूजन ऑफ द सेकंड सेक्शन दैट वी विल हैव. सो हाउ डू यू थिंक दैट दे कैन गेन कंप्लीट एंड परफेक्ट नॉलेज अबाउट द एलिफेंट? अभी उनको तो इम्परफेक्ट नॉलेज है, दे आर परफेक्ट इन सम सेंस सब्जेक्टिवली, but they are not having the complete and perfect knowledge about the elephant, right? It will be answered in the end of the session. So there are 3 ways of gaining the knowledge. The first one is pratyaksh praman, direct sense perception. Then there is anuman praman. So pratyaksh praman matlab ki main dekh ke ya fir touch karke ya smell karke ya hear karke main usko samjhunga, right? That is pratyaksh. Pratyaksh matlab samne samne main dekhunga aur tabhi manunga, matlab main jab tak america dekhunga nahi तब तक मैं मानूंगा ही नहीं कि अमेरिका एग्जिस्ट करता है, राइट? बट आपके मानने ना मानने से वो होगा या नहीं होगा वैसे तो नहीं है, राइट? दैट इज प्रत्यक्ष प्रमाण. अनुमान प्रमाण क्या होता है कि आई विल यू नो आई डू गेस वर्क, आई माइट नॉट एबल टू यू नो गो बैक इन टाइम, तो मैं बोलूंगा कि ठीक है पहले कुछ ऐसा होता था कि डार्विन थ्योरी होती थी और उसमें एक मतलब रेप्टाइल है वो धीरे धीरे मतलब सॉरी एक बियर है धीरे धीरे पानी में गया और अचानक से वो वेल बन गया, और ये लिखा हुआ है डार्विन के थ्योरी में. आप आगे आगे देखोगे कि डार्विन के स्टेटमेंट्स हैं, रियलिटी में उसके बुक में लिखे हुए हैं कि दे इट इज रिटन कि एक बेयर धीरे धीरे पानी में गया, मुंह खोला उसने, उसको कुछ चीजें खानी थी, मच्छी खानी थी, धीरे धीरे करके वो वेल बन गया. दैट इज एग्जैक्टली रिटन इन डार्विन थ्योरी,
बुक जो उसका मेन बुक है, तो दैट इज अनुमान प्रमाण कि ठीक है मैं पैक एंड टाइम नहीं जा सकता, बट आई विल जस्ट थियोराइज समथिंग जस्ट फॉर द सेक ऑफ इट, बट दैट कैन ऑल्सो नॉट बी परफेक्ट, वील अंडरस्टैंड दैट ऑल्सो इन डिटेल. एंड देन देर इज शब्द प्रमाण कि ठीक है इट कैन इट इज लाइक कि ठीक है आप ऐसे समझो कि एक लेबोरेटरी है, ठीक है, और उस लेबोरेटरी में लेमन रखा हुआ है, और उस लेमन के बाजू में देर आर सम थिंग्स विच आर यू नो केप्ट, लाइक एक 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 छोटा सा फ्लास्क मतलब जार है, उसके अंदर कुछ ग्रेइश वाटर रखा हुआ है, तो आप उसको पियोगे या नहीं पियोगे. मतलब एक लेबोरेटरी है, वहाँ पे दो नींबू मतलब ऐसे निचोड़ के रखे हुए हैं, और वहाँ पे एक एक उसमें वो भी रखा हुआ है अभी, मतलब एक ग्लास रखा हुआ है, उसके अंदर मतलब जैसे नींबू पानी दिखता है वैसे कलर का पानी है, तो वट वुड यू डू, वुड यू ड्रिंक इट और नॉट, राइट इट इन द चैट. एंड अगर ड्रिंक नहीं करोगे तो क्यों नहीं करोगे, और ड्रिंक करोगे तो क्यों करोगे. Why not Harsh? You can speak also. Surrounding पे depend करता है. Okay. Environment in which it is placed. Okay, but उसके अंदर नींबू पानी भी हो सकता है और आपको बहुत प्यास लग रही है, समझो अब एकदम मतलब ऐसा है कि एकदम ज्यादा प्यास लग रही है, राइट? तो एसिड भी तो हो सकता है. हाँ राइट, तो बेसिकली लेट्स से कि कोई इंसान है कि ठीक है मेरे को बहुत प्यास लग रही है मैं पी लेता हूँ, पी के देखता हूँ पहले थोड़ा सा एक बूंद, फिर मालूम पड़ जाएगा क्या है क्या नहीं है. लेकिन अगर वो एक बूंद पी हो गया और वो एकदम हाई एसिड होगा, वो आपके जीभ को जला के मतलब आर पार कर देगा, राइट? दैट वुड नॉट बी गुड, राइट? द अदर अदर थिंग विच यू कैड डू इज कि यार ठीक है आप एक लेबोरेटरी असिस्टेंट है वहाँ पर, आप उससे पूछ सकते हो कि यार ये पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए, और वो आपको बता देगा ठीक है यार ये तो मैंने ऐसे ही रखा था, ये तो एसिड है इसको मत पीना. तो काफी सारी चीजें आपको ट्राई आउट करके देखने की जरूरत नहीं है, राइट? यू कैन डायरेक्टली गो एंड मतलब आप समझोगे इतने सारी चीजें ऑलरेडी है विच आर डिस्कवर्ड. आप बोलोगे नहीं मैं सब चीजों को नहीं मानता, आइंस्टाइन न्यूटन मैं इसको कुछ भी नहीं मानता, मैं तो पूरा रिसर्च फ्रॉम स्क्रैच चालू करूंगा आज से, राइट? देन द होल थिंग्स विच हैव बीन डिस्कवर्ड अप टिल नाउ बिकम्स अ वेस्ट, राइट? बिकॉज आप किसी अथॉरिटी को माने नहीं रहे हो, ट्रस्ट करना ही पड़ेगा आपको एक पॉइंट पे आके. आपने जब मैथ्स भी पढ़ा था तब आपने एक्सियम्स पढ़े थे, एंड एक्सियम्स आर सम ट्रुथ्स विच कैन नॉट बी क्वेश्चनड अबाउट. मतलब अ पॉइंट इज अ सर्कल विच हैज नो रेडियस, अब आपको मानना ही पड़ेगा. मतलब तब आपने नहीं पूछा था स्कूल में कि यार मैं इसको क्यों मानूं, राइट? बिकॉज दैट इज द फंडामेंटल, इसके नीचे आप जा ही नहीं सकते. इस एक्सियम्स के ऊपर बैठ के थियरीज बनी है या फिर प्रूफ्स बने हैं, बट आपको ये एक्सियम्स तो मानने ही पड़ेंगे, देर इज नो अदर वे अराउंड, राइट? सो दैट इज वाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि ये समझना कि देर आर सम थिंग्स विच इज बियॉन्ड, एंड वो चीज़ें हम सुन के ही समझ पाएंगे. तो हम ये तीनों के बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स देखेंगे एंड हम समझने का ट्राई करेंगे कि विच प्रमाण इज बेटर. ओके, सो लेट्स फर्स्ट अंडरस्टैंड प्रत्यक्ष प्रमाण. ओके, सो दिस एंड फर्स्ट ऑफ ऑल why do you think we gain knowledge in the first place? हमें knowledge लेने की ज़रूरत क्या है? Why do we gain knowledge? You can write it in the chat or you can mute yourself also. For intellectual joy. For intellectual joy. Okay. और clear our senses to survive. राइट, काफी अच्छा है, काफी अच्छा बता रहे हो आप लोग. सो बेसिकली टू एक्सेल इन लाइफ, राइट? सो बेसिकली आप समझो कि एक घर में अंधकार है एंड देर इज इग्नोरेंस, एंड देन यू गो एंड लाइट, आप लाइट चालू करते हो, स्विच ऑन करते हो, सो दैट यू कैन सी थिंग्स एज इट इज, एंड दैट इज वाई यू गेन नॉलेज. अगर आप एक मतलब आप देखोगे कुछ बच्चे होते हैं जिनका इंटेलिजेंस नहीं बढ़ता है विद टाइम, एंड हाउ दे आर एंड हाउ अदर पीपल आर. एंड कुछ बच्चे होते हैं वो बहुत ही ज्यादा आगे होते हैं, प्रोडिजी होते हैं, टाइम के बहुत आगे होते हैं, राइट? एंड हाउ दे सी थिंग्स. सो इट्स द सेम थिंग कि आपके लिए उस रूम में कितनी लाइट चालू है या बंद है, राइट? अगर आपके लिए पूरा रूम बंद है, विच मीन्स अगर आपका इंटेलिजेंस अभी तक उतना शार्प नहीं हुआ है, राइट? बट अगर आपने सारे लाइट्स को ऑन कर दिया और अच्छे से सारी चीज आपको एज इट इज दिख रही है, एंड यू आर एबल टू सी थिंग्स एज इट इज इन रियालिटी, देन वन वुड से कि यू हैव नॉलेज, अदरवाइज यू डोंट, राइट? And so
One is to, you know, get free from ignorance and gain knowledge. That is one reason. One is ki, how do you make your life comfortable or jo different calamities ho rahi hai, sufferings ho rahi hai, usko main kaise alag karu? And that is why you see the whole science ka agar purpose, agar hum summarize karoge, it is just about how do you make life people, how can you make people's life more and more comfortable and comfortable, more and more comfortable. So isiliye, you know, Swiggy aa gaya, isliye, you know, AR aa gaya, VR aa gaya, everything is such that, so आपको कहीं जाना नहीं पड़े, एक दिन आप बैठो एक जगह पर और बोलो कि Alexa get me this and you are able to get everything. आपको कोई कुछ काम करने की जरूरत नहीं, मतलब उतना सिंप्लीफाई किया जा रहा है सो दैट आपको कुछ ना करना पड़े, मतलब दैट इज एंड दैट इज व्हाई यू गेन मोर एंड मोर नॉलेज एंड मोर एडवांसमेंट इन टेक्नोलॉजी सो दैट यू हैव टू मेक पीपल्स लाइफ मोर एंड मोर एंड मोर एंड मोर सिंपलर राइट सो दैट इज वन थिंग दैट यू गेन नॉलेज बट देर आर सम हायर पर्पसेज ऑल्सो वाई यू शुड गेन नॉलेज फॉर right but that is not thought about wo hum log try karenge aage discuss karne ka in the further sessions but these are some things which jiske liye hum knowledge gain karte hain so abhi knowledge jo gain karte hain wo uska teen tarika ho sakta hai ek pratyaksh praman kya direct dekh ke samajh lu main ya to main kuch theories banau anuman lagau kuch dimag lagau aur kuch theories bana ke karu ya fir kisi aur ki baat sun lu jo us baat ko bolne ka matlab अगर लेट्स सपोज मेरे को किसी डिजीज के बारे में समझना है तो मैं डॉक्टर जिसने एमबीबीएस किया हुआ है उससे समझ रहा हूँ राइट देन दैट शब्द प्रमाण मेक सेंस राइट सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम प्रत्यक्ष प्रमाण देखेंगे कि ठीक है हम डायरेक्ट सेंस परसेप्शन से कितना कुछ समझ सकते हैं सो कैन प्रत्यक्ष प्रमाण कैन गिव अस फुल नॉलेज इज सीइंग इज इक्वल टू बिलीविंग सो अगर आप देखोगे तो अगर आप ट्रेन में ट्रेवल करो और मतलब ऐसे आगे एकदम हो तो आपको दिखेगा कि यार एक पॉइंट के बाद आपको लग रहा होगा कि पटरी मिल जाएगी राइट अपेरेंटली आपको ये लगेगा कि पूरी पटरी एक पॉइंट पर जाके मिल जाएगी मतलब पूरा मतलब लेकिन ऐसा रियलिटी में होगा नहीं राइट बिकॉज दैट इज व्हाट यू आर एबल टू परसीव ड्यू टू सम थिंग्स ड्यू टू जिस तरीके से वो पूरा शेप्ड अप है बट दैट इज नॉट द रियलिटी राइट देन आपको कॉन्वेक्स एंड कॉन्केव मिरर्स के बारे में पता होगा तो आपने कभी मतलब ऐसे कुछ जूज या कहीं पे गए होंगे तो वहां पे आपको दिखेगा कि सेम आप अपने आप को देख रहे हो बट कहीं पे आप लंबे दिख रहे हो कहीं पे आप मोटे दिख रहे हो कहीं पे आप बहुत बोनी लग रहे हो एंड दैट इज डिस्टॉर्टेड रिफ्लेक्शंस दैट इज ड्यू टू कॉन्केव एंड कॉन्वेक्स लेंसेज राइट एंड देन देयर इज रिफ्रैक्शन कि आपको लगेगा कि पेंसिल बेंड हो गया है बट पेंसिल बेंड नहीं हुआ दिस इज लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन जिसकी वजह से आपको लग रहा है राइट Then there is mirage also कि आपको लग रहा होगा कि यार ठीक है अभी वहाँ पे पानी है मतलब let's ये बहुत होता है कि deserts में अगर आप रहते हो ना तो वहाँ पे it happens a lot when you feel that there is water there but जब आप नजदीक जाते हो तो आपको पता चलता है कि वहाँ पे पानी नहीं था ये तो mirage था right and that happens a lot of times so and that is why whatever you see in desert you don't believe right matlab ye jo matlab bahut difficult hota hai isko pata lagana ki wahan pe pani hai ya fir mirage hai in reality because heat wave evaporate hota hai aur wahan pe ek mirage jaisa ban jata hai to logo jo ekdam middle of the desert hai unko lag raha hota hai wahan pe pani hai but pani nahi hota in reality right so that is called as mirage so all this example show us what ki yaar jo bhi hum dekhte hain wo zaruri nahi ki wahi right ho We cannot acquire complete knowledge using our material senses like eyes and ears and etc. Right? There has to be some other things also in place जिससे हम complete knowledge को understand करें क्योंकि eyes से हमने देखा कि जैसे track नहीं समझ पा रहे हम लोग right? या फिर काफी सारी चीजें हैं को हम नहीं समझ पाएंगे इसका और क्यों है ऐसा क्यों है right? Because we have four defects. What are those four defects? We have imperfect senses. हम इस senses से सब कुछ perceive नहीं कर सकते whatever is that The reality is in real हम उसको नहीं कर सकते and we'll see how our senses are imperfect then we have the you know tendency to be illusioned कि हम उस चीज को exit नहीं दिख पाते हैं और इसके लिए हम illusion हो जाते हैं and then we have the tendency to commit mistakes also because काफी we are not perfect human beings and we commit mistakes and then जब हम mistakes करते हैं then we have a cheating propensity क्या ठीक है मैंने गलती की लेकिन उसको मुझे छुपाना पड़ेगा And हम देखेंगे कि इसके ऊपर काफी सारी चीजें हैं हम एक बुक के बारे में डिस्कस करेंगे सो लेट अस अंडरस्टैंड फर्स्ट ऑफ ऑल इम्परफेक्ट सेंसेस सो व्हाई डू वी हैव इम्परफेक्ट सेंसेस सो वी कैन अंडरस्टैंड कि हमारे जो आईज हैं दे आर ब्लाइंड आउटसाइड द रेंज ऑफ 400 to 700 मिली माइक्रॉन्स मतलब बेसिकली हम देख इतना ही सकते हैं जो यहाँ पे दिख रहा है
इसके आगे का और पीछे का हम देख भी नहीं सकते, विच मीन्स देर आर सो मेनी थिंग्स विच इज बियॉन्ड दैट वी कैन परसीव, विच प्रूव्स दैट सीइंग इज नॉट बिलीविंग, राइट? वी कैन सी जस्ट अल्ट्रावायलेट का थोड़ा सा रेंज देख सकते हैं हम लोग, पूरा भी नहीं, अल्ट्रावायलेट के काफी सारे रेंज हम देख नहीं सकते, विजिबल लाइट हमारा बस यही है, और इंफ्रारेड का थोड़ा सा पार्ट देख सकते हैं, बाकी इंफ्रारेड, माइक्रोवेव्स, रडार, रेडियो, ब्रॉडकास्ट बैंड, ये सब नहीं देखते हैं। आप नहीं देखते हो कि वाईफाई के सिग्नल्स कैसे चल रहे हैं, लेकिन वो सिग्नल्स तो है ना, आपको दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे, उससे नहीं फर्क पड़ता, बिकॉज मतलब इन रियालिटी दैट इज एग्जिस्टिंग, देर आर सो मेनी थिंग्स विच, मतलब इलेक्ट्रॉन्स हमने कभी आज तक नहीं देखा, बट वी बिलीव दैट इलेक्ट्रॉन्स एग्जिस्ट, एंड पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स का एक पूरा पूरा डोमेन है जिसके ऊपर ये लैपटॉप चल रहा है, ये फोन चल रहा है, बट नो वन हैज सीन इलेक्ट्रॉन इन रियलिटी, बट इट डजंट मीन दैट इलेक्ट्रॉन डजंट एग्जिस्ट, राइट? सो विच मीन्स कि देर आर सो मेनी थिंग्स विच आर देर, बट सीइंग इज नॉट बिलीविंग, दैट इज द होल समम इन बोनम। आवर इयर्स आर डेफ आउटसाइड द रेंज ऑफ 20 हर्ट्ज टू 20 किलोहर्ट्ज, राइट? तो काफी लोग एक यू नो अल्ट्रासाउंड पूरा वो बजर रखते हैं जिसकी वजह से चूहे और बैट्स दूर चले जाते हैं, एंड वो चीज हमें नहीं सुनाई देती, बट उनके लिए वो बहुत इरिटेटिंग, टंग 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 ऐसा आवाज है वो पूरा, राइट? सो देर आर सो मेनी साउंड इन द अल्ट्रासोनिक रेंज एंड इन द इंफ्रासाउंड रेंज विच अदर एनिमल्स कैन हियर। अल्ट्रासोनिक रेंज में जैसे आपको पता है कि अगर वेल जो कम्युनिकेट करता है, इट कम्युनिकेट्स विद डिफरेंट डॉल्फिन, सॉरी डॉल्फिन, अलग अलग डॉल्फिन से अल्ट्रासोनिक के मीडियम से कम्युनिकेट करता है, एंड दैट मतलब अगर वो दूसरा डॉल्फिन किलोमीटर्स दूर है फिर भी वो कम्युनिकेट कर पाता है, राइट? एंड दैट इज द सिस्टम दैट दे हैव इंटरनली। सो हर एक अलग अलग लिविंग बींग्स को अलग अलग तरीके से बनाया है, और अलग अलग चीजें वो कर सकते हैं और नहीं कर सकते हैं। हाथी इंफ्रारेड साउंड को सुन सकता है, बिल्ली सुन सकती है, हम नहीं सुन सकते हैं। बैट्स एंड डॉल्फिन अल्ट्रासाउंडिक साउंड को सुन सकते हैं, हम नहीं सुन सकते हैं, राइट? सो वी हैव आवर लिमिटेशंस, एंड दैट इज व्हाई वी आर सेइंग आवर सेंसेस आर इम्परफेक्ट, वी कैन नॉट डू एनी एवरीथिंग, राइट? इफ सेंसेस हैव लिमिटेशंस, I can use this instruments to get more knowledge of the world. तो हमें लगता है कि ठीक है हमारे senses imperfect है, तो मैं let's say electron को नहीं देख पा रहा हूँ, but microscope से देख सकता हूँ। लेकिन आप ये भी तो सोचो कि microscope भी हमने बनाया हमारे imperfect senses से, और हम जो देखेंगे भी microscope में वो भी तो imperfect senses से देखेंगे, तो काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी भी हो सकती है जो हमें नहीं दिख रही है, right? Are you all with me? Yes, yes, no, write in the chat. समझ में आ रहा है? ओके, बस निखिल है यहाँ पे, शुभम है, हर्ष है, लोकेश है, बाकी लोग सो गए, ऑल आर देयर, ओके ठीक है। देन नोबेल प्राइज विनिंग फिजिसिस्ट यूजेन विग्नर पॉइंट्स आउट, इफ वी फोटोग्राफ द स्टार्स इवेंचुअली वील हैव टू टेक इन आवर सेंसेस व्हाट द फोटोग्राफ शोज। Furthermore, with our senses, we cannot handle a camera. Even if we amplified and refined the instrument, the knowledge is no perfect than our imperfect senses. मतलब ये बोल रहे हैं कि अगर हम स्टार को फोटोग्राफ भी कर लें और उसको फिर हम देखेंगे, फिर भी हम इन रियलिटी जैसा वो है वो नहीं देख पाएंगे। And that is said by a Nobel Prize winning physicist. मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये यूजेन विग्नर बोल रहे हैं, right? And he's saying कि whatever we are, you know, conclusion जो हम make करेंगे, that is imperfect because our senses are imperfect. That is the thing, and with this imperfect senses we get illusioned, we don't get the perfect knowledge, right? जैसे कि आप देख सकते हो, अगर आप मीठा खाने के बाद कुछ सावर टेस्ट करोगे, मतलब संतरा टेस्ट करोगे, तो आपको सावर लगेगा, लेकिन अगर आप लेमन खाने के बाद उससे ज्यादा सावर चीज के बाद अगर आप लेमन खाओगे तो आपको स्वीट लगेगा। किसने कभी ये किया है एक्सपेरिमेंट? यस, नो? फर्स्ट वाला हमेशा होता ही है। हाँ, अगर आप गरम गरम पानी में हाथ डाल के आओगे और फिर आप नॉर्मल वाटर का टच करोगे तो आपको लगेगा कि ये कोल्ड है, और लेकिन अगर आप फ्रिज में से हाथ निकाल के लाओगे एकदम ठंडे पानी में से और फिर आप नॉर्मल वाटर में डालोगे आपको लगेगा गर्म है। विच मीन्स कि सेम चीज है, वाटर तो सेम है, संतरा तो सेम है, बट आप उसने आपने पीछे के कंटेक्स्ट के हिसाब से आपने अलग परसीव किया, राइट? Which means that we are getting illusioned due to some or the other factors, and it depends on the different context also. Observe and identify. Each picture has two ways to see. तो ये हम लोग एक बार देखते हैं। जैसे आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है?
आई वॉन्ट एवरी वन टू राइट इन द चैट, और कोई किसी को मतलब एक बार आप यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो ठीक है, मैं बताऊंगा नहीं, आप पहले बताओ क्या दिख रहा है आपको चैट में, वॉट आर यू एबल टू सी, एवरी वन कैन राइट इन द चैट, वॉट आर यू एबल टू सी, ओके, अ गर्ल विथ अ फोर एंड अ क्लॉक एंड अ लीफ, ओके, सो एक यंग लड़की दिख रही है आपको सबको, अच्छा हर्ष इज एबल टू सी अ ओल्ड लेडी, सबको सबको यंग लड़की दिख रही है, हर्ष को बस ओल्ड लेडी दिख रही है क्या, बाकी लोगों को कुछ नहीं दिख रहा है, राइट, इफ यू कैन सी, आपको किसी को ओल्ड लेडी दिखी यहाँ पे, माउंटेन का दिख रहा है भाई, यंग एंड ओल्ड बोथ, राइट, सो आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पे आप यहाँ पे देखोगे यंग लेडी दिख रही है जिसका एक फेदर है यहाँ पे, राइट, एंड इसने स्कार्फ पहना हुआ है व्हाइट कलर का, यहाँ पे इयर्स है उसके, यहाँ पे आंख है, उसका नाक है, ये मुंह है, राइट, एंड दैट ऑयल लग रहा है कि कुछ थोड़ा सा उसने वो पहना हुआ है, जो भी मतलब बॉडी टाइप्स, राइट, एंड अगर आप अलग तरीके से देखोगे, अलग एंगल से देखोगे तो आपको लगेगा कि एक बुढ़ी औरत है जिसका यहाँ पे आंख है, यहाँ पे नाक है, यहाँ पे मुंह है और यहाँ पे चिन्ह है. Did you able to, are you able to see the both? Who are the guys who are able to see both? Write it in the chat. प्रियंका को नहीं दिख रहा है. Okay, शुभम को नहीं दिख रहा है. यहाँ पे बुढ़ी औरत नहीं दिख रही किसी को. यहाँ पे आंख है, ध्यान से देखो, यहाँ पे बाल है, यहाँ पे आके थोड़ा दूर से देखोगे तो अच्छे से दिखेगा, यहाँ पे आंख है, यहाँ पे नाक है, यहाँ पे मुंह है, यहाँ पे चिन्ह है. So ये perception change करो, perception सब दिखेगा. Right? So basically वही है कि हम अभी यहाँ पे अगर मैं बोलूँ कि भाई जिसको यंग लेडी दिख रही थी वो गलत है और जो जिसको ओल्ड लेडी दिख रही वो सही है या फिर वाइस वर्सा, दैट कुड हैव नॉट बीन ट्रूथ, राइट, बिकॉज परसेप्शन जो देखने वाले उसके ऊपर डिपेंड करेगा, मतलब वी आर गेटिंग इल्यूजन्ड जस्ट बाय सीइंग वन, बट देर आर बोथ थिंग्स एग्जिस्टिंग एट द सेम प्लेस, राइट, तो बेसिकली हम ये नहीं बोल सकते कि यार अभिनव को नहीं दिखा अभी तक, ठीक है, तो बाद में देख लेना, बाद में हम डिस्कस कर लेंगे, बट वो बेसिकली यहाँ पे दो है अगर आप ध्यान से देखोगे, एक यंग लेडी और ओल्ड लेडी है, तो विच मीन्स कि ऐसा नहीं है कि जो आपको दिख रहा है सीइंग इज इक्वल्स टू बिलीविंग, जो दिखता है वही है एग्जैक्ट एज इट इज, राइट, यहाँ पे किसी को ट्रायंगल दिख रहा है, किसको नहीं दिख रहा है, राइट, तो यहाँ पे ट्राइंगल एग्जिस्ट नहीं कर रहा है बट आपको दिख रहा है, राइट, ट्राइंगल तो एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा इन रियालिटी, राइट, बट यू आर एबल टू सी दिस, राइट, सो दिस इज ऑल्सो एन इल्यूजन, हम एक और इल्यूजन दिखेंगे, सिर्फ और भी है, यहाँ पे किसको क्या दिख रहा है, यू कैन राइट इट इन द चैट, व्हाट आर यू एबल टू सी इन दिस, ओल्ड कपल, ओके, आई सी म्यूजिशियंस, मेरे को म्यूजिशियंस दिख रहे हैं, किसी और को दिख रहे हैं क्या म्यूजिशियंस, एक आदमी गाना बजा रहा है, राइट, हाँ दिख रहे हैं, आई आल्सो सी अ गिटार, या सो यू आर एबल टू सी टू थिंग्स, राइट, वन इज द म्यूजिशियन, म्यूजिशियन एक यहाँ पे बैठा है, यहाँ पे कुछ सर पे उसने लिया हुआ है और यहाँ पे कुछ ऐसे बॉटल रखा हुआ है और यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ओल्ड लेडी है और यंग मैन ओल्ड मैन है, राइट, एंड देयर इज सम, देयर इज आल्सो अ वॉल, थर्ड थिंग, या या so that is what you so basically this is a illusion, you can see two things here, matlab kisi ko ek dikhega kisi ko do dikhega but uska matlab ye nahi ki dono cheeze exist nahi karti, dono cheeze exist kar rahi hai, right, so we have the tendency to become illusion, agar aap isko dekhoge kya dikh raha hai aapko, kuch hil raha hai, kuch hil raha hai ya nahi hil raha hai, सबके लिए कुछ हिल रहा है या फिर ऐसे ही है, स्टार्टिंग है, इट्स मूविंग राइट, बट इट इज स्टार्टिंग इन रियलिटी, ये कोई जिफ नहीं है, ये एक इमेज है, बट वो आपको ऐसा लग रहा है कि वो हिल रहा है, बट दिस इज अ इमेज, अगर आप मैं निकालूंगा आपको दूंगा भेजूंगा व्हाट्सएप पे, तो इट इज जस्ट एन इमेज बट इट इज लुकिंग लाइक इट्स अ जिफ एंड इट इज मूविंग बट इट्स लाइक एन इमेज, इट्स इन इमेज ओनली, बट वो ऐसा लग रहा है, परसीव कर पा रहे हैं हम लोग,
राइट right? एक और एग्जांपल देखते हैं. लग रहा है हिल रहा है? Who are able to see that it is moving? मरेश को नहीं दिख रहा है? It is not moving for you. थोड़ा ध्यान से देखो. Be static at a place and you'll see that it is moving clockwise or anti-clockwise. These petals are moving clockwise or anti-clockwise. किसको किसको दिखा कि इट इज मूविंग एंड फॉर हूम इट इज नॉट मूविंग? कैन राइट इट इन द चैट. या इट इज स्लाइटली मूविंग राइट. अब जिसके ऊपर ध्यान दोगे वो वाला उसके बाजू वाला मूव कर रहा होगा. ध्यान से देखोगे तो आप राइट. सो दिस इज ऑल्सो एन इल्यूजन. दिस इज अ स्टैटिक इमेज बट यू आर परसीविंग दैट इट इज मूविंग. Because the way it has the pixels को जिस तरीके से बनाया है, this is an art. मतलब इसको बहुत दिमाग से बनाया जाता है. This is a static image, but it is looking like it is moving. It's not a GIF. अभी ये चीज अगर आप देखोगे ध्यान से देखना और वो पॉइंट के ऊपर फोकस करना एंड थोड़ा सा आगे और पीछे होना. मतलब जस्ट अपने फेस को आगे या फिर पीछे करना. आर यू एबल टू सी दैट इट इज मूविंग? Yeah, right. So there are so many different illusions existing and by which we get get illusion because our senses are imperfect. In reality, this is just a static image, but it is looking like it is moving. Like, so aise bahut sare cheeze hai, right? All our senses have tendency to get illusioned because our senses are imperfect. So wildly incorrect account. Okay. So basically होता क्या है कि अभी हमारे senses imperfect हैं और काफी जगहों पे हम illusioned हो जाते हैं, right? And that is why we think is wildly incorrect accounts and research. So हम लोग देखेंगे कि इसके वजह से काफी सारे जो researches हैं in reality, scientific researches हैं, उन्होंने क्या क्या conclusion निकाले. तो पहले एक research था, उसने बोला था कि brain was just an organ to cool the blood. So, मतलब समझ रहे हो कि क्या बोल रहे हैं वो. मतलब लेकिन इन रियलिटी इट इज नॉट द केस राइट. मतलब पिट्यूटरी ग्लैंड और द मास्टर ग्लैंड्स वर कंसीडर्ड टू बी वेस्टिज और यूजलेस टिश्यूज इन द ह्यूमन बॉडी. मतलब पहले ये माना जाता था रिसर्च के अकॉर्डिंग कि ये जो ऐसी है मस्ती में है वहाँ पे, कुछ जरूरत नहीं इसकी, ऐसी बना दिया है बस. बट बाद में मालूम पड़ा कि दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जहाँ पे थॉट्स और वो सब पूरा होता है राइट. और अगर सोचो कि किसी ने उस टाइम का जो भी रिसर्च था उसके हिसाब से दिमाग से वो पिट्यूटरी ग्लैंड निकाल दिया होता किसी का तो क्या होता. इसलिए हाफ नॉलेज इज ऑलवेज डेंजरस. या तो नॉलेज हो या तो ना हो, बट हाफ नॉलेज इज वेरी डेंजरस. आधा ज्ञान बहुत बहुत ही ज्यादा हानिकारक है राइट. फिर एक हबल कॉन्स्टेंट करके वैल्यू होती है राइट. कॉन्स्टेंट है वो, लेकिन उसकी वैल्यू 3 बार चेंज हो चुकी है. तो इज इट अ वेरिएबल और इट इज अ कॉन्स्टेंट राइट. स्पेस में देयर इज अ हबल कांस्टेंट जिसके ऊपर बहुत सारे डिफरेंट यू नो फॉर्मूलेज लगते हैं. उसके ऊपर से कैलकुलेट करते हैं कि हाउ फार इज द स्टार एंड द मून एंड एवरीथिंग. बट वो कांस्टेंट की वैल्यू 3 बार चेंज हो चुकी है अभी तक. सो देयर इज चीटिंग इन साइंस, सर्च फॉर मिसिंग लिंक बिटवीन एप्स एंड ह्यूमंस. तो मतलब सबने डार्विन थ्योरी पढ़ी है राइट. तो हम उसके ऊपर भी थोड़ा बात करेंगे आज कि दिस The theory theorized कि जो skull है ये apes और humans, मतलब धीरे धीरे apes humans बन गए. लेकिन in reality there are so many different researches and theories. This proves that this is wrong and this is a hoax. And I will show you a video also about that one in a minute. So in 1912 there came a research called as connecting link, which was made up. And then in 1953, fraud was revealed, a human skull and filled jaw. तो इसके ऊपर एक वीडियो भी है, मैं आपको एक बार दिखाता हूँ. तो hoax proof of birds missing link. I'll just skip this. So basically, उनका ये था कि धीरे धीरे apes क्या हुए, धीरे धीरे करके वो humans बन गए, right? But in reality, it didn't happen. And there are so many different PhD scientists who are against this theory, right? तो चीटिंग इन साइंस, फील्ड जॉ, ह्यूमन जॉ एंड एप स्कल जॉइंट ट्राइंग टू प्रूव एवोल्यूशन ऑफ एप मैन. सो आप ये वीडियो देख सकते हैं. आवाज आ रही है सबको? एवोल्यूशनिस्ट्स गो सो फार इन द सब्जेक्ट दैट दे कैन इवन इन
Are you able to hear? हाँ जी आ रही आ रही. Evolutionists go so far in this subject that they can even invent very different faces for the same skull. The three entirely different reconstructions made for the fossil calls in Xanthropus is a famous example showing how persistent evolutionists are in producing these false masks. Another intermediate transitional form fabricated by evolutionists was the Nebraska man. This was cooked up in 1922 on the basis of a single fossil tooth. The evolutionists did not neglect to give it an ostentatious Latin name, Hesperopithecus Harold-Cooke, or to make imaginary drawings related to it. It was soon revealed that the tooth that had been the source of inspiration for Nebraska man in fact belonged to a wild pig. So basically dekho matlab jisko jo banana hoga theory wo zabardasti kuch na kuch karke bana dega. Matlab wild pig ka jo tooth tha usko bola ki ek Nebraska man hota hai. Neanderthal suna hoga aap logon ne, right? Alag alag beech mein stages sune honge ki yaar kaise apes se dheere dheere karke man bane, aur beech mein there were different stages. But lot of it is a hoax and uske upar bahut sari books hain, but humne uske bare mein kabhi nahi padha because hame kabhi padhaya nahi gaya na, humne question bhi kiya usko ki bhai sachi mein aisa kuch hota bhi tha ya fir bas aise hi hai. Many other fossil skulls have been presented as great evidence for evolution failed one by one. Neanderthal man was advanced as evidence in 1856, dismissed in 1960. Piltdown man was advanced as evidence in 1912, dismissed in 1953. Zinzanthropus was advanced as evidence in 1959, dismissed in 1960. Ramapithecus was advanced as evidence in 1964. Dismissed in 1979. Right, so this is forgery of, मतलब आप लोग अभी भी मान रहे हो कि लेकिन Neanderthal man होते हैं because बहुत सारी movie में भी दिखा दिया है. तो अभी क्या है कि हम जो भी knowledge लेते हैं वो WhatsApp से लेते हैं या फिर कुछ videos YouTube में देख लिए यहाँ वहाँ या फिर movie से लेते हैं. तो हमें लग रहा होगा कि ठीक है यार अभी भी वो सब कुछ एग्जिस्ट करता है, बट हमें ये भी नहीं पता था कि यार Neanderthal वाला थ्योरी 1850s में आया था और 1950s में वो उसको डिसमिस भी कर दिया और उसको 70 साल हो चुके हैं. कितने लोगों को ये फैक्ट पता था ये सारी चीजें? ये पता थी एक्चुअली, बट एग्जैक्टली वैसे डिसमिस नहीं किया गया था. अभी हाल ही में Neanderthal man के लिए ही मेडिसिन में नोबेल मिला, एक उसने Neanderthal man ने रिसर्च की थी, तो उसने Neanderthal man के अमीनो एसिड को डिकोड किया था, तो वजह से उसे इस साल नोबेल जो मिल रहा है मेडिसिन, इसी वजह से मिल रही है मेडिसिन. अब इस पे भी आएंगे हम लोग तो मिनट में. अभी अगर ठीक है, इसके ऊपर अभी डिस्कस ही हुआ है तो मैं आपको बताता हूँ एक मिनट. सो इनको भी नोबेल प्राइज मिला था कि नहीं मिला था? रदरफोर्ड को भी मिला था आई थिंक, है ना? थॉमसन को भी शायद मिला था या डाल्टन को भी मिला था नोबेल प्राइज? मिला था? डाल्टन को नहीं मिला था. तो किसको, मतलब इनमें से लोगों को मिला था? और उस टाइम पे दिस वाज द थ्योरी. देखो नोबेल प्राइज मिला था, यहाँ पे लिखा हुआ है इसको. एटलीस्ट जे.जे. थॉमसन को तो मिला था, ठीक है? तो अभी जे.जे. थॉमसन को जब 1904 में थियरी, मतलब ये सबको पता है राइट, मतलब बताने की जरूरत है क्या? मतलब जस्ट पहले लोगों को लगा कि जॉन डाल्टन को लगा कि एक एटम इस तरीके से होता है, फिर जे.जे. थॉमसन को लगा कि नहीं ठीक है वाटर मेलन में जैसे सीड्स होते हैं वैसे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और वैसा कुछ होता है, फिर रदरफोर्ड ने बोला ऐसा नहीं होता है, ये सब गलत है, ये सब जो भी बोल रहा है धक्कन उसी बात है, इस ऐसा नहीं होता, ऐसा होता है. तो अभी जे.जे. थॉमसन का वापस से नोबेल प्राइज ले ले क्या? ठीक है भाई तुमने तो गलत बोला था, अब नोबेल प्राइज वापस से 2 लाख के, ऐसा तो मतलब राइट. फिर नील बोर ने कुछ और बोला, फिर नील बोर को बोला कि नील बोर ने बोला, फिर ये स्ट्रॉडिंजर आया बोला कि यार ये सब कुछ भी नहीं है, सब ऐसे ही है, सब ऐसे ही बोल रहे, होता तो क्वांटम थ्योरी है और ऐसे होता है,
पूरा क्वांटम मैकेनिक्स और इस तरीके से वर्क करता है, राइट? विच मींस कि ठीक है, मतलब नोबेल प्राइज, अभी नोबेल प्राइज के ऊपर मैं जाऊंगा, एक पूरी डॉक्यूमेंट्री है नेटफ्लिक्स के ऊपर, जीनियस। आपको पता है कि आइंस्टाइन को नोबेल प्राइज किसके लिए मिला था? किसके लिए मिला था अभी ना? फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट इज इक्वल टू एमसी स्क्वायर के लिए नहीं मिलना चाहिए था उसके लिए, उन्हें पहले मिल चुका था, नहीं नहीं मिला था, दो बार नहीं मिला, देना नहीं चाह रहे थे, बिकॉज़ जो पूरी कमिटी बैठती है वो पूरी बायस्ड होती है। ये अलग ही पूरा है, मतलब उस टॉपिक पे नहीं जाऊंगा, हम अलग से कभी डिस्कस करेंगे अबाउट नोबेल प्राइज और ये सब, बट क्योंकि वो एक अलग ही टॉपिक है। बट जस्ट आपने पॉइंट निकाला तो मैं बता रहा हूँ कि नोबेल प्राइज मिलने से ये नहीं हो जाता कि मतलब सच्चाई हो जाती है। There are so many things कि उस टाइम पे जब रदरफोर्ड को मिला था तो ऐसा नहीं था कि यही सच था, इसके बाद भी बहुत कुछ सच है जो हमें नहीं पता, राइट? दिस डजंट प्रूव नोबेल प्राइज किसी को अवार्ड दे दिया हाथ में, मतलब किसी को फिल्म फेयर अवार्ड दे दिया तो उसका मतलब नहीं है कि वही फिल्म सबसे बेस्ट थी, उससे अच्छी कोई मूवी नहीं थी। आपको ही पता उससे 10 अच्छी मूवी निकली थी, लेकिन फिल्म फेयर क्यों उसको मिला? बिकॉज नेपोटिज्म है, और नोबेल प्राइज में भी है वो। आपको अगर आप डिटेल में पढ़ोगे उसके बारे में, मैं आपको भेज सकता हूँ डॉक्यूमेंट्स, एंड वो है, इन रियलिटी है वो। बहुत सारे लोग जो डिजर्व करते थे नोबेल प्राइज उनको नहीं मिला है, ठीक है? ओके, फिर आते हैं अनुमान प्रमाण के ऊपर। सो बेसिक, तो एक और चीज मैं आपको दिखाता हूँ कि जैसे अभी इसके ऊपर बात आई थी, तो देयर वाज अ वीडियो। आई एम स्केप्टिकल ऑफ द क्लेम्स। सो ये साइंटिस्ट बोल रहे हैं कि I am skeptical that Darwin theory doesn't exist. And but this is taught in all our NCERT books. But हमें कभी ये नहीं बोला कि there are some thousands, at least PhD scientists in the world, which are skeptical about this, and there are so many books written against Darwin theory. We are skeptical of claims for the ability of random mutations and natural selection to account for the complexity of life. A careful examination of the evidence for Darwinian theory should be encouraged. 1,000 PhD scientists, you can read this paper. They have written and signed the list. Yeah, we are against this. And these are not from here and there. These are from all over the world. PhD scientists from Oxford to best universities in the world. तो नहीं होंगे हजार लोग अगर बोल रहे हैं तो। I'm skeptical. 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 Skeptical of claims for ability or the ability of random mutations and natural selection to account for the complexity of complexity, the complexity, the complexity to account for the complexity of life. Careful examination of the evidence for Darwinian theory should be encouraged. Right, but this is never taught in our NCERT books. ये चीज अभी प्रूव नहीं हुई है, बट आपको जबरदस्ती वो लिखना पड़ेगा, अगर आप नहीं लिखोगे बुक तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, राइट? दैट इज द सैड फैक्ट। कभी क्वेश्चन भी नहीं किया उस चीज को कि सच्ची में ये है या नहीं है, राइट? ओके, सो और भी चीजें हैं, अभी देखेंगे काफी डार्विन थ्योरी के ऊपर थोड़ा और आएंगे उसके ऊपर। So anuman praman theory is based on observation. It may have been like this or perhaps it was like that. तो ये कुछ ऐसा है कि ठीक है, बिग बैंग हमने देखा नहीं है, मतलब ओरिजिन ऑफ द यूनिवर्स देखा नहीं है, तो चलो कुछ इमेजिन करते हैं। तो इमेजिन करते हैं कि ठीक है, एक बड़ा सा बॉल फटा होगा, ये ऐसा ऐसा सिचुएशन हुआ होगा और ऐसे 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 करके ऐसा हो गया। बट दैट इज ऑल थियोरीज विच वी हैव ट्राइड टू डू, राइट? मतलब बिकॉज उसका कोई सोर्स नहीं है, हाथ पैर नहीं है बहुत ज्यादा, एंड उसके ऊपर बहुत सारे लोग अगेंस्ट में रहेंगे, बहुत सारे लोग फॉर रहेंगे, राइट? सो जैसे कि ओरिजिन ऑफ स्पीशीज का हमने देखा कि काफी सारी चीजें हैं जो दैट वाज लेटर प्रूवन टू बी रॉन्ग, राइट? और हम जितना डिटेल में जाएंगे, हम क्या कि जो भी चीजें हम देखते हैं, बस बाहर एक न्यूज आ गया कि किसी को नोबेल प्राइज मिल गया और उसको ये हो गया, तो हम उसके अंदर कभी घुसते नहीं है जितना अंदर घुसना चाहिए, बट हमने क्योंकि इतना टाइम भी नहीं है, ऑब्वियसली डिफिकल्ट होता है वो,
And that is why we are discussing about this topic कि अलग अलग चीजों को research करके फिर videos को दिखाया जा रहा है कि ठीक है इसके ऊपर और भी debate करना चाहिए but अगर आपको लग रहा है ये कुछ और चीजें हैं let's have a good debate around that after the session also because that is very important to you know understand कि actual में reality क्या है and that should be encouraged मतलब हम ये बोल रहे हैं कि ठीक है हो भी सकता है लेकिन आप ये भी तो मानो कि नहीं भी हो सकता और नहीं होगा तो कितनी सारी चीजें repercussion है राइट right? लेकिन हमने तो यही माना है कि यार होगा ही होगा बट देयर आर सो मेनी डिफरेंट थियोरीज एंड पूरा डार्विन थियोरी के ऊपर कितने सारे बुक्स लिखे हुए हैं पूरा एक लास्ट में एक सेशन मतलब मैं आपको पूरा एक भेजूंगा एक पूरी एक पूरे प्रोफेसर है जिनको ऑक्सफर्ड के उनको कुछ मिला कुछ प्राइजेस वगैरह मिले वो बहुत कम लोगों को मिले उन्होंने पूरी बुक लिखी है ब्लैक बुक अगेंस्ट डार्विन थियोरी तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो हमें नहीं पता है राइट दैट इज व्हाट वी आर काइंड ऑफ टेलिंग यू सो एंड आपको ये भी नहीं पता होगा कि डार्विन थियोरी डार्विन जो पहले कितने लोगों को पता होगा ये कि डार्विन का अगर आप बायोग्राफी पढ़ोगे और डार्विन वाज अ प्रीस्ट इन अ चर्च ओके एंड बाद में उसकी बेटी या किसी का डेथ हो गया एंड देन ही बिकेम एन एथीस्ट कि यार ऐसा क्यों हुआ मेरे लाइफ में एंड देन ही केम अबाउट ऑल दिस ओरिजिन ऑफ स्पीशीज एंड एवरीथिंग ये भी काफी लोगों को नहीं पता होगा इसके बारे में सो बेसिकली सबका कंटेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है कि बैक में क्या हुआ इसलिए मतलब व्हेन वी सी थिंग्स जस्ट ऑन द फेस वैल्यू इट इज डिफिकल्ट टू जज बट व्हेन वी सी ऑन द बैक साइड उसकी पूरी अगर पूरी जीवन देखने जाओगे डार्विन की उसने ऐसा क्यों किया एक पॉइंट के बाद उसने ये थियरीज क्यों दी और उसके पहले उसका क्या कॉन्टेक्स्ट था देन यू विल कनेक्ट एंड देन यू विल अंडरस्टैंड कि लॉट ऑफ थिंग्स आर कनेक्टेड राइट सो हाँ ये क्या बोल रहे हैं डार्विन यहाँ पे कि इन वन ऑफ हिज लेटर्स कोई पढ़ेगा इसको फटाफट एनीवन कैन अनम्यूट एंड जस्ट रीड फर्स्ट All right, so okay. So in one of his letters to A.R. Wallace, December 22, 1857, Darwin wrote, "I am a firm believer that without speculation, there is no need and original observation. After 5 years' work, I allowed myself to speculate on the subject and drew up some short notes. These I enlarged in 1844 into a sketch of the conclusions which seemed to me probable." Right. So original species. क्या समझा short में? Whatever conclusion he made, he's not even sure about them. He is just living on a probability. That's all. Just a mere speculation. That's all. Right. And it is written in the Origin of Species, which is the Bible of Darwin theory. जहाँ पे से पूरा originate हुआ. And he has written clear words there. Right. Record of the rocks. और record of the rocks से अगर आप देखोगे, तो at the same time जब नियंदरथाल इनके हिसाब से एग्जिस्ट करता था या फिर ये सारे एग्जिस्ट करते थे उस सेम टाइम पे ह्यूमंस भी एग्जिस्ट करते थे सो अगर ह्यूमंस एग्जिस्ट करते थे उस टाइम पे तो नियंदरथाल सारे कन्वर्ट क्यों नहीं हो गए ह्यूमंस में ऐसा क्यों हुआ कि ठीक है कुछ ह्यूमंस उस टाइम पे भी रहे और उस टाइम पे तक नहीं रहे मतलब इट सीम्स लाइक अ वेरी बोगस थ्योरी मतलब आज कोई चिंपैंजी ह्यूमन क्यों नहीं बन रहा है मतलब शीला प्रभुपाद जो इस्कॉन के फाउंडर है चाहते हैं जिन्होंने इस भगवत गीता एज इट इज लिखा है वो बोलते हैं कि ठीक है तुम्हारे मतलब आप ये सोचो कि तुम्हारे दादा के दादा के दादा के दादा के दादा के दादा मतलब एक पॉइंट पे जाके तुम बोल रहे हो कि वो बंदर थे मतलब वो बोल रहे थे तुम्हारे होंगे बट मेरे नहीं है क्योंकि मतलब बेसिकली बोलने का मतलब इट्स वेरी मतलब बेसलेस कि आज कोई मंकी इंसान क्यों नहीं बन रहा या थोड़ा भी उस डायरेक्शन में क्यों नहीं जा रहा मतलब why it is not happening today if it has happened so many years ago and why humans existed at the same time जब बंदर exist कर रहे थे in the past also millions of years ago जब नियंदरथाल और ये सब की बात चल रही है right so अभी आपको थोड़ा सा ये लगेगा कि comic book पढ़ रहे हैं लेकिन कोई पढ़ेगा इसको पेतू can you read मैं पढ़ता हूँ हाँ अनुमान प्रमाण थ्योरी इज बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन हाउ द बेयर इवॉल्व इनटू अ मॉन्स्टर फेस इन अ नॉर्थ अमेरिका द ब्लैक बेयर वाज सीन स्विमिंग फॉर आवर्स विद वाइड ओपन माउथ जस्ट कैचिंग लाइक अ व्हेल इंसेक्ट्स इन वाटर इवन इन सो एक्सट्रीम अ केस एज दिस इफ द सप्लाई ऑफ इंसेक्ट्स वर कांस्टेंट एंड इफ बेटर अडैप्टेड कंप्यूटर्स I did not already exist in the country. I can see no difficulty in the race of bears by natural selection
more and more aquatic in their structure and habit, with larger and larger mouth, till a creature was produced as monstrous as well. Origin of Species, 1964 edition. हिंदी में बोलूं तो क्या बोला इसने कि इसने एक भालू था वो इंसेक्ट खाना था उसको धीरे धीरे वो खाते खाते पानी में ऐसा मुंह ऐसा चौड़ा के उसने आ करके और पानी में डूबा और धीरे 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 उसका मुंह इतना बड़ा हो गया कि एक वेल बन गया. क्या लग रहा है आपको, कॉमिक लग रहा है कि नहीं? मतलब किसी भी तरीके से डज इट मेक सेंस टू एनीवन हियर? क्या वाइल्ड थिंग्स राइट? मतलब आप थोड़ा सा भी लॉजिक लगाओगे, थोड़ा भी कॉमन सेंस लगाओगे कि भाई क्या बोल रहे हैं, मतलब कुछ भी बोल रहे हैं, मतलब कुछ भी, मतलब लगेगा वो ऐसा, मतलब थोड़ा भी कॉमन सेंस लगाओगे तो. और ऐसे बहुत, मतलब दिस इज, तो मैं एक चीज दिखा रहा हूँ, ऐसे पूरे लैबोरेटरी एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं, एक है जिनके पास पूरा पीपीटीज है एंड ही इज प्रूविंग इन विद लैबोरेटरी एंड केमिकल्स एंड बहुत सारी चीजों के साथ साथ वो पूरा प्रूव करे साइंटिफिकली. ही इज एन मास्टर्स फ्रॉम IIT दिल्ली में केमिकल इंजीनियरिंग. उन्होंने पूरा तरीके से प्रूव किया कि हाउ डार्विन थ्योरी इज नॉट एट ऑल ट्रू. और ऐसे बुक्स भी लिखे हैं काफी सारे. एक और चीज पढ़ाता हूँ आपको, कोई पढ़ेगा इसको? हाँ वरुण, वरुण और अभिनव को छोड़ के कोई और है यहाँ पे? हेलो, सो व्हाई जिराफ हैज अ लॉन्ग नेक? Long neck giraffes and short neck giraffe existed together, but short neck giraffes disappeared because they were very hungry and they couldn't reach leaves from trees, so they died. And long neck giraffe survived. This is why we only see giraffes with a long neck today. So, मतलब इतना common sense नहीं था कि जो भी उस time पे क्या नाम है short neck giraffe थे कि भाई जमीन पे भी घास होता है उसको भी खा लेना चाहिए. जब पानी पीने के लिए नीचे झुक रहे थे तब नीचे घास नहीं दिखा उनको, उनको बस झाड़ से ही खाना था. इतना ईगो था उनके अंदर कि भाई नीचे से तो हम नीचे झुकेंगे ही नहीं, ऊपर से ही खाएंगे बस. मतलब मिलियन ऑफ इयर्स अगो में हुआ भी हुआ मतलब आप फिर भी थोड़ा कॉमन सेंस लगाओ ना यार कि कैसे पॉसिबल है. मतलब आप सीधा बोल रहे हो भालू से वेल बन गया मिलियन ऑफ इयर्स अगो. मतलब अभी आपको कुछ बोलना है इसके ऊपर? अलग से हम लास्ट में बात भी करेंगे, छोड़ो वरना वरना बड़ा होगा. बट हाँ मतलब डार्विन इज मोर इंटेलिजेंट टेस्ला एंड इंस्टेंट. मतलब वही है ना कि जिराफ को ये नहीं पता था कि यार जमीन में भी घास उगते हैं उसको भी खा लेना चाहिए, उसको खाने से मैं मरूंगा नहीं. यार कोई अगर मर रहा होता ना इंसान, वो कुछ भी करता है जीने के लिए. वो ये नहीं देखेगा कि मैं, इतना ईगो नहीं होगा उसके अंदर कि मैं झाड़ के घास खाऊंगा, नीचे के घास नहीं खाऊंगा, नीचे झुकूंगा नहीं. पानी भी, पानी तो ऊपर नहीं मिल रहा था उसको, पानी तो झाड़ पे नहीं मिल रहा था. पानी पीने के लिए तो नीचे ही झुक रहा है ना वो, जो लंबे नाक वाला, लंबे नेक वाला जिराफ है. बट शॉर्ट नेक वाले जिराफ, मतलब क्या प्रॉब्लम हो गई उसको कि भाई नीचे का घास नहीं खा सकता? बाकी लोग तो खाते ही है ना, मतलब गाय भी खाती है, सब खाते हैं. तो मतलब इफ यू जस्ट गो एंड थोड़ा भी लॉजिक लगाओगे ना, थोड़ा भी दिमाग लगाओगे तो आपको काफी सारी चीजें बेसलेस लगेंगी, यूजलेस लगेंगी. और अगर आप डार्विन का थोड़ा सा बायोग्राफी पढ़ लोगे ना तो आपको बहुत सारी चीजें मेक सेंस करेगी कि व्हाई ही हैज रिटन एंड डन सच थिंग्स. बिकॉज उसको प्रूव करना था कि भाई देयर इज नो क्रिएटर एंड एवरीथिंग हैज जस्ट अ रीजन, राइट? सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट के ऊपर भी आएंगे हम लोग. मैं आपको पूरा एक बुक भेज सकता हूँ, आप पढ़ोगे तो ज्यादा बेटर है. अगर किसी को इसके ऊपर थोड़ा सा वो आ रहा है, डाउट आ रहा है, तो आई कैन सेंड यू सम नोट्स एंड थियोरीज एंड बुक्स अराउंड दैट एंड यू कैन रीड इन डिटेल टू अंडरस्टैंड मोर अबाउट दिस टॉपिक. इफ जिराफ हैड टू स्ट्रेच द नेक, डिड ही नॉट ड्रिंक वाटर? व्हाट अबाउट द क्वाड्रुपल्स, डियर? मतलब अकॉर्डिंग टू दिस थियरी दे शुड ऑल बी डेड. मतलब डियर को भी इतना ईगो होना चाहिए था कि भाई मैं अभी रहूंगा नहीं, राइट? इफ मंकीज हैव इवॉल्वड टू ह्यूमंस, व्हाई आर मंकीज स्टिल सर्वाइविंग इन द प्रेजेंट डेट? तो ये सारे लूप होल्स हैं, मतलब राइट कि मतलब मंकी आज भी मंकी क्यों है, सारे ह्यूमंस क्यों नहीं कन्वर्ट हो गए? ठीक है मिलियन ऑफ इयर्स में हुआ, बट व्हाई दे आर स्टिल एग्जिस्टिंग? अगर सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट भी देखा जाए तो सारे लोगों को तो फिर सर्वाइव नहीं करना चाहिए था जो मंकी है आज. डार्विन ट्राई टू गिव अ मैकेनिज्म ऑफ एवोल्यूशन बाय हिज ओन स्पेकुलेशन बेस्ड ऑन हिज मटेरियल आउटलुक. इट इज द फैक्ट दैट वेदास ऑल्सो टॉक ऑफ एवोल्यूशन, बट नॉट ऑफ द बॉडी बट ऑफ द स्पिरिट सोल. Vedas say that soul is residing in one body
moves at the time of death to another body, not at the body change to another. Right? मतलब body after death इधर से उधर जाता है. देन उसमें नहीं था देरी कॉमर हम ये वो नहीं जरा. तो that is written in Bhagavad Gita. Okay, so but what is the problem? After all, they knew something. मतलब ठीक है. मतलब आप बोलोगे कि ठीक है यार क्या गलती है. मतलब ठीक है कुछ कुछ researches धीरे धीरे होती हैं और होने में time लगता है. धीरे धीरे करके चीजें improve होती हैं. So in the meantime, they left us with so many nice electronic gadgets and luxuries. So why to criticize the research? So we are not against research also. Science and spirituality go hand in hand. और ये एक session भी होगा आगे जाके मतलब हम लोग discuss करेंगे कि we are not against science or we are not against technology. I also use technology. You also using technology. And so many spiritualists also use technology. There is nothing against you know research and technology. The point is कि आपको काफी सारी चीजें पता है उसका पर्पस क्या है. आप बनाए जा रहे हो लेकिन उसका पर्पस भी दिया हुआ है कहीं पे तो वो भी पढ़ लो थोड़ा सा. एंड दैट इज व्हाट वी आर सेइंग. वी कैन गो हैंड इन हैंड टुगेदर. यू आर ग्रेट इन टेक्नोलॉजी. वी आर ग्रेट इन यू नो फाइंडिंग द पर्पस बिहाइंड द थिंग्स. ये आज चीजें करनी क्यों है राइट. तो दोनों का अगर मिला दोगे दैट वुड बी द परफेक्ट सिम्फनी राइट. दैट इज व्हाट वी आर प्रपोजिंग. सो रिसर्च हैज यू नो ब्रॉड गेमिंग गैजेट्स फॉर पीपल बट एडवर्स इफेक्ट्स. एंड यू कैन सी मतलब आज क्या हो रहा है. मतलब वी हैव गॉट अटेंशन स्पैन लेस देन अ गोल्डन फिश. मतलब आई थिंक कुछ 6 सेकेंड्स ऐसे कुछ हो गया है हमारा अटेंशन स्पैन. तो एंड ऑल क्रेडिट गोज टू ऑल द थिंग्स दैट वी हैव टुडे राइट. सो नथिंग अगेंस्ट दैट. बट बोलने का मतलब है कि इफ यू आर क्रिएटिंग अ टेक्नोलॉजी यू शुड क्रिएट इट विद अ इंटेंट. मतलब उसकी प्रोज एंड कॉन्स देख के उसके प्रोज के ऊपर थोड़ा सा अच्छे से करके फिर हमें करना चाहिए राइट. मतलब रिसर्च करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है. मतलब जैसे कि पहले जब ये गाड़ी बनी आपकी पेट्रोलियम पे चलने वाली या गैसोलीन पे चलने वाली उस टाइम के पहले से इलेक्ट्रिक कार के ऊपर भी रिसर्च चल रहा था. बट थोड़ा सा देख लेते कि यार ठीक है सस्टेनेबिलिटी इज मोर इम्पॉर्टेंट. इलेक्ट्रिक कार के ऊपर थोड़ा ज़्यादा रिसर्च करते हैं लेकिन गैसोलीन वाला पहले बन गया तो ठीक है गैसोलीन वाले को लॉन्च करो. बाकी सब भाड़ में गए गैसोलीन वाले को एटलीस्ट वो बंदा तो कमाएगा पैसा एटलीस्ट उसके पेटेंट के ऊपर या फिर पूरी कंपनी. फिर नेक्स्ट 150 ईयर्स पूरा हमने पेट्रोलियम के ऊपर किया और हमने फिर अच्छा से पूरा ग्लोबल वार्मिंग कर लिया सब कुछ कर लिया और उसके बाद हम इलेक्ट्रिक कार्स पे जा रहे हैं. वुडेंट इट हैड बीन बेटर कि हम थोड़ा सा 20 साल और रुक जाते और बोलते कि नहीं ठीक है इलेक्ट्रिक कार को पहले सही करेंगे या हाइड्रोजन कार को सही करेंगे और उसके बाद थोड़ा अच्छे से सस्टेनेबली जाएंगे. बट एक पूरी बुक अगर आप इसके ऊपर पढ़ना चाहते हो there is a whole book called as I'll just share the screen. There is a whole book called as Merchants of Doubt और उसमें लिखा हुआ है कि how different scientists obscured the truth of issues from tobacco smoke to global warming just for their benefit because of their greed and everything. कि उनको उस टाइम पे पैसे कमाने थे बिकॉज दे आर गेटिंग गुड अमाउंट ऑफ हैंडफुल मनी एंड दैट इज वाई दे हैव एब्सक्योर्ड. अगर आपको इसके बारे में डिटेल में पढ़ना है तो आप ये बुक पढ़ सकते हो. ब्लूम्सबरी ने पब्लिश किया है एंड इट्स अ बिग ऑथर बिग पब्लिकेशन. ऐसे कुछ भी पब्लिश नहीं करता एंड दिज आर ग्रेट साइंटिस्ट हु हैव डन दैट. नियोमी ओरस्की एंड एरिक कॉनवे. सो इफ यू वॉन्ट टू गो इन डेप्थ यू कैन रीड दिस बुक. एंड इसके अंदर इतना अच्छे से लिखा हुआ है कि हाउ प्रेजिडेंट निक्सन जो US का प्रेजिडेंट था उस टाइम पे उसने बोला कि लीगलाइज कर दिया यू नो टोबैको को इवन आफ्टर नोइंग कि टोबैको इज नॉट गुड फॉर हेल्थ राइट. अब आप ये सोचो कि ठीक है उस टाइम पे उसने लीगलाइज कर लिया जस्ट फॉर सम मनी बट देन आफ्टर दैट लोग टोबैको से फिर इंटॉक्सिकेशन में जाते हैं. इंटॉक्सिकेशन से फिर आपको पता ही है कि फिर वो बंदे को काम करने का वो होता नहीं है. फिर घर में आएगा वो अपनी बीवी को मारेगा और मतलब व्हाट ऑल थिंग कैन हैपन. मतलब वो फिर उसका बच्चा अच्छे से पढ़ नहीं पाएगा. अगर अच्छे से पढ़ेगा नहीं तो चोर बनेगा. चोर बनेगा तो फिर क्या होगा. एंड द होल साइकिल बिकॉज ऑफ समवन्स ग्रीड इट ऑल स्टार्टेड एंड इट इज लीडिंग टू सो डिफरेंट थिंग्स मतलब इन द फ्यूचर. मतलब इसकी वजह से कितने सर्कमस्टांसेस हो रहे हैं क्रिएट राइट. उस बंदे ने उस टाइम पे वो नहीं सोचा. थोड़े से पैसों के लिए उसने बोले कि टोबैको इज ओके एंड रिसर्च पेपर्स भी लिखे गए कि टोबैको इज ओके फॉर हेल्थ और इतना कुछ प्रॉब्लम नहीं है. बट दिस डजंट मीन कि टोबैको अच्छा है राइट. आपको भी पता है बाद में फिर कितने सारी चीज़ों आई फिर कि टोबैको अच्छा नहीं. और अभी तो हर सिगरेट के बाहर लिखा होता है कि दिस इज नॉट गुड फॉर हेल्थ इंजरियस टू द हेल्थ. बट पढ़े लिखे लोग सामने लिखा हुआ है उस सिगरेट के बॉक्स पे कि स्मोकिंग इज इंजरियस टू हेल्थ और पूरा फोटो बनाया होता है गंदा सा एकदम फिर भी वो पीते हैं. पढ़े लिखे लोग पीते हैं
अनपढ़ लोग नहीं, अनपढ़ लोग तो छोड़ दो, पढ़े लिखे लोग जो MBA कर चुके हैं या इंजीनियरिंग कर चुके हैं या जिनको इंग्लिश पढ़ने आता है, समझ में आता है, सेंसिबल लोग, वो लोग पीते हैं, राइट? सो यू कैन अंडरस्टैंड कि व्हाट इज हैपनिंग अराउंड. मतलब पढ़ा लिखा होने से ही सब कुछ नहीं हो जाएगा, पढ़े लिखे के साथ थोड़ा लॉजिक भी चाहिए इंसान को, जो बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, राइट? तो एंड यू कैन सी यू नो गेमिंग गैजेट्स और ये सब की वजह से कितने एडवर्स इफेक्ट्स हो रहे हैं, स्लीपलेसनेस, कंप्यूटर विजन सिंड्रोम, डिप्रेशन एंड सो मेनी डिफरेंट थिंग्स. ब्लू व्हेल आया था, कितने लोगों की लाइफ लेके गया. पबजी आया, पबजी ने आपको ही पता है कि काफी कैसा क्या क्या हो गया. किसी बेटे ने अपनी मम्मी को मार दिया कि उसकी मम्मी उसको खेलने नहीं दे रही थी. मतलब ठीक है, कुछ गेम्स खेलने चाहिए, देयर इज नो इश्यूज, नो हार्म, बट वी शुड अंडरस्टैंड क्या ठीक है उसका कॉन्सिक्वेंस क्या होगा. इसलिए इंटायरिटी में करना बहुत, किसी भी चीज को बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, अदरवाइज इट कैन लीड टू एडवर्स इफेक्ट्स एट द एंड ऑफ द डे. थेरानोस के ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री है कोल्ड फ्यूजन का, आप लोग देख सकते हो टू अंडरस्टैंड दिस इशू इन अ डिटेल्ड मैनर. आई कैन शेयर दैट लिंक ऑल्सो. तो बेसिकली पूरा एक होक्स था, या फिर पूरा एक क्या नाम है, कॉन्स्पिरेसी था. मतलब अराउंड कितना डॉलर्स का, $9 billion का फ्रॉड रिवील हुआ. And patients were harmed in the testing of laboratories. Inaccurate blood test was there. तो ये पूरा एक documentary है, बहुत अच्छे से cold fusion ने documentary बनाया YouTube पे. You can research about Theranos cold fusion. You will get a documentary of it. And you will understand कि कितना $9 billion का Silicon Valley में, जो पूरे world का headquarter है in technology, वहाँ पे इतना बड़ा scam हुआ. And it is said to be one of the biggest scam ever done. So, bubonic plague. तो एक प्लेग हुआ था, उसके अंदर क्या हुआ था कि लोगों को लगा कि मतलब पीपल वर डाइंग एंड पीपल थॉट कि इट इज हैपनिंग ड्यू टू कैट्स. तो व्हाट पीपल डिड वाज कि उन्होंने कैट्स को मारना चालू कर दिया, क्या ठीक है ये सब कैट्स की वजह से हो रहा है ये पूरा प्लेग. रेबीज था कुछ, तो पता नहीं प्लेग था, ब्यूबोनिक प्लेग है, और उसकी वजह से उन्होंने कैट्स को मारना चालू कर दिया. बाद में उनको पता चला यार कैट्स तो रीजन ही नहीं था, रैट्स था, चूहे के वजह से हो रहा था ये सब. एंड देन अभी तो बिल्ली बची नहीं चूहे को मारने के लिए. तो अब वो प्लेग का क्या हालत हुआ आप देख सकते हो. तो धीरे धीरे करके वो 1937-48 में कितना बड़ा, कहाँ कहाँ, ये पूरा यूरोप में हुआ. 1950 में फिर और बढ़ गया, 1951-53 रशिया तक पहुंच गया था वो, राइट? सो इतना बड़ा हुआ क्योंकि हमने कुछ बहुत जल्दी अज्यूम कर लिया, राइट? सो दैट इज वाई रॉन्ग रिसर्चेस, मतलब ठीक है एडवांस करना चाहिए, बट रॉन्ग रिसर्च इफ इट इज नॉट फुली डन, हाफ रिसर्च इज वेरी डेंजरस इन एज अ होल, दैट इज व्हाट वी आर सेइंग, राइट? सो कुछ चीजें लिखी हुई हैं वेदास में, वो पढ़ लो पहले, फिर उसके बाद आप करोगे तो बेटर है, क्योंकि आप गलत करके फिर सही करोगे तो बहुत लोगों की लाइफ तब तक तबाह हो चुकी होगी. दैट इज व्हाट इज वी आर प्रपोजिंग. हाफ नॉलेज इज अ डेंजरस थिंग, वेरी डेंजरस थिंग, राइट? सो द सोल्यूशन ऑफ वन प्रॉब्लम बिकम्स अनदर बिगर प्रॉब्लम. यू कैन सी कि हम लोग ने रेफ्रिजरेटर्स बनाए, ACs बनाया, राइट? आज वो उसकी वजह से जो CFC गैसेस निकलते हैं उसकी वजह से ओजोन लेयर डिप्लीट हो गया. अब वो डिप्लीट हो गया, अब उसको कोई जोड़ नहीं सकता. नेचर ने बहुत अच्छा सा खुद, मतलब आज सनस्क्रीन क्यों लगाना पड़ रहा है, बिकॉज ओजोन लेयर को हमने फाड़ दिया है. अगर वो नहीं फाड़ा होता तो डायरेक्टली जो सन के रेडिएशन से हमारे तक नहीं पहुँचते, और हमारे इतना सारा डिफरेंट डिफरेंट सन के वजह से जो डिजीजेज होते हैं वो नहीं होते. बट ड्यू टू विच हमने वो ग्लोबल वार्मिंग के वजह से, CO2 के वजह से और CFC गैसेस के वजह से हमने वो ओजोन लेयर जो नेचर ने अच्छे से बनाया हुआ था पूरा अच्छे से कि भाई ठीक है अर्थ के ऊपर कभी भी रेडिएशन नहीं जाएगा, ओजोन लेयर का एक पूरा लेयर बनाया हुआ है, बट हमने उसको जबरदस्ती का फाड़ दिया, और उसके वजह से देर आर सो मेनी डिफरेंट थिंग्स हैपनिंग आउट देयर इन द वर्ल्ड, राइट? देन हु इज रिस्पॉन्सिबल. मतलब आप ये समझो कि आपको एक लैपटॉप दिया था अच्छे से, उसके साथ एक मैनुअल भी दिया था, राइट? बट आपने वो मैनुअल पढ़ा नहीं, आपको लगा कि लैपटॉप ऐसे नहीं खुलता है, लैपटॉप तो उल्टा करने से उसको स्क्रू खोलना पड़ेगा और पीछे से कुछ अलग तरीके से खुलता है. अब आपने पूरा लैपटॉप खराब कर दिया, ठीक है? अब आप बोलोगे कि लैपटॉप चालू नहीं हो रहा है, लैपटॉप तो चालू होना चाहिए. लेकिन अगर आपने मैनुअल पढ़ लिया होता है कि यार लैपटॉप ऐसे नहीं खुलता है, लैपटॉप का स्लिट ऐसा ओपन करना होता है और यहाँ पे एक पावर बटन होता है, उसको दबाना होता है, उसके बाद पासवर्ड डालना होता है, ये पासवर्ड लिखा हुआ है, बस चालू हो जाएगा लैपटॉप, अच्छे से यूज करो. नहीं, लेकिन हमें तो ज्यादा दिमाग लगाना है, हम तो रिसर्च करेंगे, हम पर लैपटॉप को खोल के देखेंगे कि अंदर क्या है, उसके बाद यूज करेंगे. सो दैट इज व्हाट इज यू नो रॉन्ग व्हिच इज हैपनिंग. या मेटावर्स बहुत अच्छा एग्जांपल है सुजल. मतलब अगर आप देखोगे कि किसका स्टेटमेंट आया था अभी रिसेंटली, आई थिंक स्नैप का जो CEO है उसका स्टेटमेंट आया था, आई वुड नेवर वॉन्ट टू लिव इन अ वर्चुअल वर्ल्ड व्हेन आई गो टू होम, राइट?
that person he's saying jo ki snapchat ka jisne pura ar ka pura wo banaya hua hai phone mein he's saying that ki I would never want to live in a virtual world after I go to home but people are making it just ki yaar unko pata hai ki yaar iske hi paisa kamane ka dhanda hai hai na matlab aap dekhoge kya kya adverse effect honge metaverse ka people will become more and more lazy kyunki logo ko एक ये होता था ना कि पहले मेरे को पूरा कहीं जाना है उसके लिए मैं मेहनत करूंगा अभी तो ठीक है मैंने एआर हेडसेट लगाया वो गरीब इंसान है बस बैठा वो सीधा यूरोप घूम रहा है कहाँ कहाँ घूम रहा है सो दैट फ्यूचर इज वेरी डार्क एंड दैट इज व्हाई वी शुड वी एज अ यू नो रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स ऑफ टुमारो एंड लीडर्स ऑफ टुमारो वी शुड क्वेश्चन की वॉट इज हैपनिंग अराउंड एंड इज इट हैपनिंग इन द राइट वे एंड शुड वी डू समथिंग अबाउट इट आर विल वी how will we able to contribute something around it that is very important question to ask kyunki hame dono ka understanding hai technology ka bhi and spirituality ka bhi then we can give good answers and good opinions to the people who are just having knowledge of just one and that is why such leaders are very important in tomorrow's society because we have leaders who can run so fast but they don't have direction ki kahan bhagna hai and कहाँ भागना है कहाँ किस डायरेक्शन में भागना है दैट वेदास कैन गिव यू द पर्पस व्हाई आर यू रनिंग सो फास्ट ओके यू आर रनिंग वेरी फास्ट टेक्नोलॉजीज मतलब हर साल वो मूर्स लॉ की वजह से चिप्स आर गेटिंग स्मॉलर एंड स्मॉलर बट एट द एंड ऑफ द डे व्हाट इज द पर्पस ऑफ डूइंग ऑल दिस थिंग्स एट द एंड ऑफ द डे क्या आपको ये चाहिए कि आप आराम से बेड पर लेटे रहो और कुछ भी ना करो और सब कुछ आपको हाथ में आके मिल जाए क्या आप खुश रहोगे कभी राइट मतलब अगर लेट्स सपोज सब कुछ हो गया एआर वीआर हो गया आप एकदम हेडसेट लगा के एकदम लेटे हुए दिन भर आपको कुछ काम करने की जरूरत नहीं है यूनिवर्सल बेसिक इनकम आ गया अगर आपको पता है यूनिवर्सल बेसिक इनकम क्या होता है आप पढ़ सकते हो उसके बारे में अगर यूनिवर्सल बेसिक इनकम आ गया सबको गवर्नमेंट खुद ही बेसिक इनकम दे रही है आपने एआर लगाया हुआ है आप स्विगी जोमेटो से ऑर्डर कर रहे हो अमेजोन से ऑर्डर कर रहे हो आपको मतलब कुछ करना ही नहीं है जिंदगी में तो क्या आप खुश रहोगे एट द एंड ऑफ द डे विल यू बी रियली हैप्पी दैट इज व्हाई वी शुड क्वेश्चन वेयर आर वी रनिंग टुवर्ड्स that purpose should be very clear if that purpose is not clear we will be never be happy matlab ye sab karne ke baad bhi ar vr sab khob ho jayega na uske baad bhi khush nahi rahenge because we are running after wrong things right so gives an example how modern man solutions to problems leads to another big problem right matlab pehle bullock cart tha theek hai thoda slow jaate the but kabhi pollution to nahi hota tha matlab jo gaay se gobar bhi girta tha wo pura raste ko acha banate hue jata tha मतलब इट वॉज अ सच अ परफेक्ट सिस्टम ऑब्वियसली आज भी मतलब एयरप्लेन यूज करना पड़ेगा बट वी शुड क्वेश्चन कितना यूज करना चाहिए कितना यूज नहीं करना चाहिए अगर हर कोई कंट्री यूएस बनना चाहेगी देर हैव टू बी फाइव अर्थ बिकॉज अर्थ इज 6% ऑफ द पॉपुलेशन यूटिलाइजिंग 25% या 20% ऑफ द अर्थ रिसोर्सेज अगर सब कुछ यूएस बन गया तो फिर क्या होगा इस दुनिया का दुनिया ही नहीं बचेगी राइट एंड दैट इज वाई वी आर लुकिंग टूवर्ड्स मार्स बट मार्स में जाने से सब कुछ नहीं हो जाएगा वहाँ पे भी दिक्कतें आएंगी मार्स को भी खराब कर देंगे फिर कुछ और ढूंढ लेंगे सो हाफ नॉलेज इज ऑलवेज डेंजरस वी नीड एब्सोल्यूट नॉलेज व्हिच इज व्हाट वेदास ऑफर टू अस राइट वी कैन नेवर ऑब्टेन कंप्लीट नॉलेज बाय प्रत्यक्ष और अनुमान प्रमाण इट इज डेंजरस टू ऑपरेट अ मशीन विथ हाफ नॉलेज जैसे हमने लैपटॉप वाले एग्जाम्पल से सुना क्या ठीक है वो लैपटॉप को अगर आपको मैनुअल पढ़ोगे तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा या फिर हमने वो लैब वाले एग्जाम्पल से समझा कि यार अगर आप किसी से पूछ लोगे कि क्या है इसको पीना चाहिए नहीं पीना चाहिए एसिड है या नींबू पानी है तो आपको सही से मालूम पड़ जाएगा आपको ज्यादा रिसर्च या दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है आपको जीभ जलाने की जरूरत नहीं है अपनी राइट लेकिन हम फिर भी नहीं हम तो जलाएंगे जीभ हम तो पी के देखेंगे पहले क्या है उसके बाद ही मानेंगे हम उसको वो लैब असिस्टेंट को नहीं मानते अगर वो बोलोगे तो ठीक है भाई मतलब क्या ही कर सकते हैं फिर आपका मतलब तो सिमिलरली इट इज डेंजरस टू मैनिपुलेट द यूनिवर्सल कॉस्मिक मशीन विदाउट नोइंग अबाउट इट फ्रॉम द क्रिएटर हु क्रिएटेड इट एक वीडियो देखेंगे शॉर्ट सा Oh.
किसी को क्या समझ में आया? यस सुजल, वेरी नाइस एग्जांपल, रेडी प्लेयर वन, डिस्टोपियन वर्ल्ड. अच्छा है क्या, यू आर, यू आर अवेयर ऑफ इट, 1/4 ऑफ द पॉपुलेशन राइट. अच्छा ये सब मैंने पढ़ा नहीं था, वेरी नाइस. ओके या इसको, इससे क्या समझा आपको? इट्स लाइक if you don't know how to use the machine, it's going to be disaster. So basically he did not have the knowledge how to use it, not even the complete knowledge. So वैसे, so basically if you, मतलब कहा जाता है कि if you don't have knowledge वो ठीक है, पर अगर आधी knowledge पे अगर आप हो तो वो it is always disaster. So either complete or zero, ये दोनों फिर भी ठीक है, पर half knowledge कभी भी नहीं होनी चाहिए. उसको तो knowledge ही नहीं थी, वो भी disaster sound के. तो मतलब एक सिंपल सा बटन दबाना था मैनुअल पढ़ के, या मैनुअल मतलब पढ़ लेते तो पता चलता कि सिंपल सा बटन दबाना था, बट क्यों फ्रस्ट्रेशन फालतू का जबरदस्ती का लाया कि यार नहीं मैं तो ऐसे करूंगा, मैं तो मैनुअल नहीं पढ़ूंगा, मैं सब कुछ कर लूंगा लेकिन मैं मैनुअल नहीं पढ़ूंगा. मैनुअल कौन पढ़ता है, पागल है क्या? लेकिन पढ़ लिया होता तो कितना टाइम बचा दिया था, कितना फ्रस्ट्रेशन बचा दिया होता, मशीन भी बची होती, मशीन के भी हालत खराब हो गए, राइट. तो अर्थ के साथ भी हमने वही किया, खेला है पूरा, अर्थ की पूरी वाट लगा दी है. अच्छा खासा अर्थ दिया था भगवान ने हमें, लेकिन उसका ओजोन लेयर खराब कर दिया, पानी खराब कर दिया, नदियाँ खराब कर दी हमने फैक्ट्री के वॉट वेस्ट डाल के उसके अंदर. इतना अच्छा हवा दिया था, अब उस हवे के लिए लोग, अभी पता है हवे मतलब हिमालयन एयर और ये सब अलग अलग से बिक रहे हैं बाहर, जहाँ पे हवे उतने अच्छे नहीं मिल रहे. तो और आगे जाके पानी भी बिकेगा, जिस दिन पानी बिकने लग गया ना तो सोचना, मतलब थम्सअप और ये सबसे बहुत ज्यादा महंगा बिकेगा, बिकॉज द टेस्ट ऑफ वाटर इज नथिंग कैन बीट इट. सो दैट डे आल्सो विल कम वेरी सून. आई वुड लाइक टू शेयर अ पॉइंट इफ यू डोंट माइंड. या या I wanted to share that in United States of America, there I was watching a show called The Shark Tank. So a person comes up with a product, okay? So he calls it something like boom something. It basically it was called boom. So what was it exactly? He explained, in his pitch, he says that in today's world, the air is so much polluted that it's reducing the life expectancy by some 20-30%. People are going to die at the age of 60 or 70. So I have come up with a product which is called boom, or which is called purified oxygen. So he has various kind of flavors in it. He has mint flavored oxygen, he has cherry flavored oxygen, and you know, all of them were impressed and they paid him. So I want you to know that in today's world, nobody is coming up with, you know, a permanent solution. Everybody is coming up with temporary solutions. In the olden days, people, you know, obviously oxygen was free, but even water and food was free. Even today, even if a person is thirsty and he cannot quench his thirst, he does not have money, think about him, and he does not even have any source of water, think about him, what is going to happen to him. People are selling water bottles, Bisleri and all, at the rate of 20 rupees. But in the olden days, water, the basic living necessities were free: food, water, and obviously oxygen. Look at the situation we have come up to in the name of the so-called scientific progress. Right, and this is not just in terms of things around jo nature ko to kharab kiya hai humne relationships ko bhi kharab kar diya hai. You can just understand ki deep relationships jo ek mother aur bete ka hota tha pehle, ya fir ek father aur child ka hota tha, versus whatever all those things, abhi vriddha ashram hai, ye sab cheeze abhi bani hai, zarurat nahi thi ye sab ki pehle, because everyone was happy with little. But people now want that puri property mere ko chahiye, I will only be the responsible, I will only be the proprietor of everything. Matlab Mars pe ab log Elon Musk ja raha hai, theek hai, but aapko kya lagta hai ki agar yahi matlab humne jaise discuss kiya ki 6% of the world's population of US utilizes 20% of the world's resources, to kitne agar sab log US ban jayenge ek din, to Mars bhi kam padega, right? और मार्स में उतनी सारी चीजें है भी नहीं, मतलब अगर अगर आप थोड़ा सा वो रहोगे, थोड़ा सा रियलिस्टिक रहोगे, मार्स में आपको पूरा ऐसे वो लगा के रहना पड़ेगा, जिस तरीके से आप यहाँ पे इज्जत से रह रहे हो वहाँ पे नहीं रह पाओगे, दैट इज रियलिटी. आप जाने के लिए बहुत अच्छा लग रहा है, और दो दिन जाके लोग आ जाएंगे वापस. तो द पॉइंट इज कि इस अर्थ पे भी अच्छे से रहा जा सकता है इफ यू अंडरस्टैंड द थिंग्स रियली राइट नाउ. क्लाइमेट चेंज के ऊपर कितने बार बात हुआ है, वर्ल्ड व्हाट वी कॉल इट,
क्या नाम है उसका वर्ल्ड जो कंसोर्टियम है जो पूरे सारे कंट्रीज को देखता है लेकिन हाउ मेनी पीपल आर मतलब सबसे बड़ा जो बात करता है सबसे ज्यादा यूएस वही खुद क्या कर रहा है आप देखोगे कोल का सबसे ज्यादा यूज वो कर रहा है राइट मतलब हमारे डिफेंस जो एक्सटर्नल मिनिस्टर है वो भी बोल रहे थे कि लोग बात कर रहे हैं कि रशिया से तेल नहीं लेना लेकिन सबसे ज्यादा तेल तो यूरोप और ये सब ले रहे हैं एंड यू कैन अंडरस्टैंड दिस इज अ हिपोक्रेसी व्हिच इज हैपनिंग कि यार तुम लोग मत करो मैं तो करूंगा मैं तो करते रहूंगा मतलब जो पुलिस है वही चोर है एक्चुअल में राइट इफ यू मतलब ये सारी चीजें डिटेल में आप जब घुसोगे ना तब समझ में आएंगे ऊपर ऊपर से अभी हम क्या है जो बस जब न्यूज देख लेते हैं ऊपर ऊपर से बट अगर आप जस्ट थोड़ा सा थिंकर करोगे थोड़ा भी अगर आप दिमाग लगाओगे एक इंटेलेक्चुअली थोड़ा भी आप घुसोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि लॉट ऑफ थिंग्स ऑन द बेस लेवल यूएस ने इतना पूरा मनी प्रिंट किया पूरा इसके वजह से आज ये पूरा इन्फ्लेशन है उसके वजह से आज ये पूरा इकोनॉमी डाउन है कितने लोगों को ये पता है कि ठीक है कितना ज्यादा मनी प्रिंट किया था इतना मनी प्रिंट किया जितना लास्ट 200 ईयर्स में भी नहीं हुआ था एंड जिसकी वजह से पूरा इन्फ्लेशन और इतना सारा इकोनॉमिक डिस्ट्रप्शन हो रहा है आज के डेट में सो जो पुलिस है वो सबसे बड़ा चोर है वो समझना बहुत डिफिकल्ट है मतलब you'll understand this macroeconomics when you go into depth of things वो है I'll just skip ahead because उसके ऊपर डिस्कस करेंगे तो पूरा एक अलग दिन जा सकता है बट वही है कि मतलब वी डोंट रिक्वायर मार्स और नेक्स्ट जुपिटर टू बी देयर ये अर्थ पे भी अच्छे से रह सकते हैं इफ वी कंट्रोल आवर लस्ट ग्रीड एंगर एंड इल्यूजन पाइक अगर वो ग्रीड को कब कंट्रोल नहीं करोगे तो आपके लिए हजार अर्थ भी कम पड़ेंगे आपको चाहिए रहेगा कि यार मैं ये 10 अर्थ का मैं राजा बनूंगा और वो बाकी का मैं बनूंगा ऐसे वो कभी खत्म नहीं होगा दैट इज एंडलेस राइट सो वी हैव टू कंट्रोल आवर ग्रीड एंड बी सैटिस्फाइड विद द नीड्स दैट वी हैव अगर वो रहेगा ना तो दिस अर्थ इज वेरी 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 मच ओके फॉर 7 billion पीपल दैट वी हैव टुडे अगर सारे अमीर लोग अपना 1% भी डोनेट कर देना वेल्थ गरीबी हट जाएगी पूरी अर्थ से लेकिन कौन करना चाहता है ये सो दैट इज द थिंग एंड वही रूट कॉज हम डिस्कस करेंगे आगे जाके इन द फोर्थ और फिफ्थ सेशन बट या आज के टॉपिक पे रहते हैं काफी डाइवर्ट हो गए सो जस्ट सी माई फ्रेंड हाउ फोर डिफेक्ट्स कैन कीप अस ब्लाइंड टू द ट्रुथ इज देर नो अदर वे अदर देन प्रत्यक्ष और अनुमान प्रमाण फॉर द कम्प्लीट नॉलेज दैट इज फ्री फ्रॉम ऑल द डेंजर्स सो देर आर जब हमने देखा कि ये भी वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि हमारा डायरेक्ट सेंस परसेप्शन खराब है बिकॉज हम हमारे अंदर फोर डिफेक्ट्स हैं अनुमान प्रमाण भी नहीं चलेगा बिकॉज गेस वर्क भी नहीं चलेगा राइट बिकॉज वी हैव फोर डिफेक्ट्स सो व्हाट विल वर्क शब्द प्रमाण अब इसमें क्या है वो देखते हैं हियरिंग फ्रॉम अ बोनाफाइड अथॉरिटी राइट सो लेट्स अंडरस्टैंड दिस तो जैसे अर्जुन ने कृष्णा से सुना फ्रॉम अ बोनाफाइड अथॉरिटी एवं परंपरा प्राप्तम इमं राजशो विदु तो भगवद गीता में कृष्णा ने बोला कि यू विल गेन द नॉलेज फ्रॉम द परंपरा एंड दैट नॉलेज विच यू गेटिंग फ्रॉम योर यू नो लीनिएजेस ऑफ राइट सेजेस हु हैव अंडरस्टूड फ्रॉम देयर गुरु एंड फ्रॉम स्क्रिप्चर्स दोज पीपल ओनली कैन गिव राइट नॉलेज अदरवाइज कोई भी बोगस गुरु आज के डेट में अगर खड़े हो जाएगा और बोलेगा कि मैं जो बोल रहा हूँ वो सच है दैट इज नॉट राइट बिकॉज दैट गुरु शुड हैव अ परंपरा इट शुड बी इन अ लीनेज मतलब उसका भी कोई गुरु होना चाहिए और उसका भी कोई गुरु होना चाहिए और उसका भी कोई गुरु होना चाहिए दैट इज हाउ द सिस्टम वर्क्स तो इसके बारे में हम एक बार छोटा सा वीडियो भी देखेंगे चाइल्ड अंडरस्टैंड हिज फादर अगर एक बच्चे को अंडरस्टैंड करना है कि हु इज हिज फादर हाउ वुड ही अंडरस्टैंड अकॉर्डिंग टू यू कैन यू राइट इट इन द चैट फ्रॉम मदर और किसी को एक और इसके ऊपर है डीएनए टेस्ट कितने लोगों ने डीएनए टेस्ट कराया था अपने फादर को समझने के लिए मतलब वी अंडरस्टैंड देखो वी विल चेक आवर जीन्स एंड टेल हु इज आवर फादर मतलब लोग बोल सकते हैं कि ठीक है मैं अपनी मम्मी को बिलीव नहीं करता हूँ
and I would check the genes and I will tell who is my father. But if you do that, it will take you 800 years to identify from a lot of 200 men, one of whom is likely to be your father. So, aisa koi nahi karta, right? You will, you know, believe your mother or your, you know, whole jahan pe aap rahe ho, us context mein unko itna to trust karoge ki theek hai, this is my mother, this is my father. And you won't, matlab, question that, right? You won't, matlab, ek faith rahega, reasonable faith rahega, because theek hai, aap pura palle bade ho, to aap wahan pe question nahi karoge ki who is my father, right? Because that is understandable. So this is inductive knowledge. Your mother can say who is your real father is. Is there any other method? Just ask your mother and know who is your father, right? And that is how you'll and this is inductive type of knowledge. Ki yaar main pura research karunga, pura understand karunga, fir samjhunga, fir manunga ki ye exist karta hai, ye exist nahi karta hai. But there is another thing ki theek hai, seedha mummy se pooch lo, khatam ho gaya baat. Zarurat hi nahi kisi aur ko poochne ki. That is deductive knowledge. You are understanding from a source which you can trust upon, right? And similarly, Vedas is like a mother and God is like a supreme father, and Vedas can give us knowledge about the God, which is not general knowledge, but the knowledge about the God in reality, and that we can trust upon. How can we trust upon Vedas? Wo hum dekhenge ki Vedas mein kitni sari cheeze hain jo in reality aap Vedic maths dekhoge, Ayurveda dekhoge, ye sab dekhoge ki aap koi bhi aise cheez nahi hai jo aaj tak prove hui hai ki this is not right. To hum aise kaise bol sakte hain, jaise humne starting session ka kiya jab humne dekha ki yaar plants have life, ye Vedas mein likha hua hai, humne abhi research kiya last 150-200 saal mein, बट वेदास ने पहले से ही बोला था, राइट? तो वी कैनॉट क्वेश्चन किया, ठीक है, जो आज और भी चीजें लिखी हुई हैं जो साइंस ने आज प्रूव नहीं किया वो सच नहीं होगा, राइट? बिकॉज अनटिल अनलेस वी हैव रिसर्च्ड इट होल, हम लोग अभी तक हमारे पास वो टूल्स नहीं है, टेक्नोलॉजी नहीं है. वेदास के अंदर पैरेलल यूनिवर्स के बारे में बात किया हुआ है, देयर आर सो मेनी डिफरेंट यूनिवर्सेस, उसके बारे में बात किया, पूरा डिटेल में हर चीज लिखा हुआ है. इफ यू रीड श्रीमद भागवत, इफ यू रीड वेदास, ब्रह्मांड, यू नो about the things, काफी सारी चीजें डिटेल में लिखी है, लेकिन हम जब उसको पढ़ेंगे, समझेंगे और कुछ चीजों को हम देखेंगे, हमने अपने लाइफ में प्रैक्टिकली अप्लाई किया और उससे कुछ फायदा हुआ, देन यू विल अंडरस्टैंड कि यार नहीं, ठीक है, गलत नहीं बोल रहे, सही बोल रहे हैं, ठीक है. तो हर चीज को हम ये एक छोटा सा वीडियो देखेंगे अबाउट मंत्रा का पावर, एंड देन विल डिस्कस. The Vedas, however, are not as well known for presenting historical and scientific knowledge as they are for expounding subtle sciences such as the power of mantras. We all recognize the power of sound itself by its effects, which can be quite dramatic. Here, a high-pitched frequency shatters a drinking glass. So, we can easily understand that loud sounds can produce substantial reactions. It is commonly believed that mantras can carry hidden power, which can in turn produce profound effects. The ancient Vedic literatures are full of descriptions of weapons being called by mantra. For example, many weapons were invoked by mantra during the epic Kurukshetra War, wherein the Bhagavad Gita itself was spoken. The ancient deployment of Brahmastra weapons, equivalent to modern-day nuclear weapons, are described throughout the Vedic literatures. Additionally, mantras carry hidden spiritual power, which can produce significant benefits when chanted properly. Indeed, the Vedas themselves are sound vibrations in literary form and carry a profound message. Right. So I hope ki aapko summary samajh mein aa gaya hoga ki there are so many different things about it is written. Aur pehle jo knowledge hua karta tha, that was just through oral reception. But 5000 years ago, because people were shruti dhar then, matlab people were able to remember just by अगर आपको किसी ने कुछ बोला आपको याद रहेगा, आप कभी नहीं भूलोगे आप उसको. बट पीपल उनको पता था कि कलयुग में ऐसा टाइम आएगा कि लोगों के अंदर उतना यू नो रिट्रीवल पावर नहीं रहेगा या फिर मेमोरी नहीं रहेगी, एंड दैट इज व्हाई इट हैज टू बी रिटन इन अ रिटन फॉर्म. एंड देन वेदव्यास जी विद यू नो और गणेश जी ने लिखा और वेदव्यास जी ने बोला, और उस तरीके से वेदव्यास जी ने सारी different shastras likhe. Hum dekhenge kaun kaun se different shastra. The Vedas, however, are not as well known for
Right. Yeah, so Vedic process of learning is what, if you understand from the Vedas, this process talks about कि ठीक है आपको एक जैसे आप normal engineering college करने जाओगे तो आप ऐसे college में नहीं जाओगे जहाँ पे जहाँ पे AICTE approved college नहीं है, जहाँ पे आपको degree नहीं मिलेगी. आप ये बोलोगे ठीक है मजे मजे के लिए मैं engineering कर रहा हूँ, वहाँ पे degree नहीं मिलेगी तो क्या हो गया. आप ऐसे college में नहीं जाओगे, you will go to an authorized college, right? Similarly, there is a parampara system or a sampradaya system which is given in Vedas. And there are four sampradayas which we'll discuss about. So professors is the one who has heard from this guru. जैसे कि आपको बोला जाए कि यार ठीक है physics आपको खुद से पढ़नी है, chemistry आपको Destiny Halliday से पढ़नी है, अच्छी वर्मा से physics पढ़ना है और RD शर्मा से maths पढ़ना है. We will not be able to understand. You require a teacher, right? आपको physics के इतने complex concepts, चाहे वो Einstein भी हो, Einstein ने भी एक कॉलेज से पढ़ाई की थी तब उसने समझा चीजें, राइट? सो यू कैन नॉट डू इट जस्ट बाय योरसेल्फ. आफ्टर अ पॉइंट यू कैन डू व्हेन यू आर इंडिपेंडेंट, बट यू रिक्वायर अ गुरु टू अंडरस्टैंड द होल थिंग्स. यू जस्ट अंडरस्टैंड क्या ठीक है इंजीनियरिंग जो कंप्यूटर साइंस जो हमने लास्ट 150 साल में बनाया उसके लिए हमें टीचर्स लगते हैं पढ़ाने के लिए, तो वाई नॉट सम थिंग्स विच इज बियॉन्ड यू नो सो मेनी कितना एज पुराना नॉलेज है उसको पढ़ाने के लिए हमें एक गुरु का रिक्वायर्ड नहीं होगा. We will just understand it by ourselves. How that can be the case, right? But we should understand ki ek guru bhi chahiye aur ek we need a scripture on which we can rely upon. And we should question at the start ki ye guru sahi hai kya ya fir ye scripture sahi hai kya. That we should question very much. But at least once you are through it, you should understand and try to apply that in your life. And if whatever that guru or the shastra is saying, if it is making sense and it is impacting your life, then you should go about, you know, understanding more about things, right? So there are authorized books like Vedic texts like Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam and Chaitanya Charitamrita and Upanishads, Ishopanishad, Nectar of Devotion. There are so many different books that we can read, right? How advanced was the knowledge in the Vedas that you can understand by this? University of California at Irvine, April 2017. Aerospace engineer Travis Taylor has obtained a model of an aircraft whose design specifications are based solely on information gleaned from ancient Indian texts that are believed to have been formally set to writing in 500 BC. He is going to subject it to wind tunnel analysis to determine if it is a viable flying machine. The aircraft model created using details garnered from the ancient Indian texts has proven to be flight worthy. Is it possible that by studying the ancient Indian texts, we may be able to recreate advanced technology that existed thousands of years ago in India? Ancient astronaut theorists suggest that the texts may also contain details for advanced spacecraft. वही है घर की मुर्गी दाल बराबर. मतलब यहाँ पे विमान शास्त्र लिखा गया है and we should be the people who should be researching about it. But the sad part is we are not doing that. लोग कैलिफोर्निया जाके हमारे स्क्रिप्चर्स पढ़ के कुछ नए टेक्नोलॉजी निकालते हैं, उसके बाद उन लोग क्रेडिट लेते हैं उसका. But we Indians are not doing that. Because, ठीक है, मतलब क्या ही है वेदा, सब कुछ ऐसे ही लिखा हुआ है मजाक मजाक में. But वो लोग नहीं मजाक मान रहे उसको, वो लोग उसको ट्रुथ मान रहे हैं and then they are making models, they are spending time on it. And then they are proving it ki it is right. So that is the point, मतलब, right? We can also see there were so many undefeatable predictions that are written in the Vedic scriptures about, let's say, about Gautam Buddha. मैं आपको दिखाता भी हूँ साथ साथ में वो वर्स, नहीं तो आपको लगेगा कि यार क्या ही बोल रहे हैं. एक सेकंड, I'll just bring that up once again. So, यहाँ पे आप देख सकते हो कि श्रीमद् भागवतम 12.1.11 इट इज एग्जैक्टली रिटन अबाउट सो
पहले मैं आपको ये इसका दिखा रहा था राइट बुद्धा का सो 1.3.24 इट इज रिटन दैट देन इन द बिगिनिंग ऑफ कलियुगा और यहाँ पे आप वैदिक वर्सेस भी पढ़ सकते हो ठीक है बट मैं इंग्लिश पढ़ रहा हूँ डायरेक्टली देन इन द बिगिनिंग ऑफ कलियुगा द लॉर्ड विल अपियर एज लॉर्ड बुद्धा द सन ऑफ अंजना इन द प्रोविंस ऑफ गया जस्ट एज द पर्पस ऑफ डिल्यूटिंग दोज हु आर एनिमीज ऑफ द फेथफुल फीस्ट एग्जैक्टली जगह लिखा हुआ है बुद्धा नाम लिखा हुआ है कहाँ पे आएंगे वो भी लिखा हुआ है गया में आएंगे एवरीथिंग इज रिटन इन डिटेल अबाउट लॉर्ड बुद्धा राइट देन सेकेंड क्या था इट इज ऑल्सो रिटन अबाउट चाणक्य इन 12.11 अगर आप पढ़ोगे यहाँ पे अ सर्टन ब्राह्मण चाणक्य विल बिट्रे द किंग ऑफ नंदा एंड 8 सन्स विल डिस्ट्रॉय देयर डायनेस्टी इन द एब्सेंस ऑफ द मौर्यस एंड विल रूल द वर्ल्ड फिर यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे लिखा हुआ है चंद्रगुप्त के बारे में और वरिष्ठ के बारे में और ये सारी बुक्स अभी नहीं बनी है दिस आर रिटन बाय वेदव्यास इन द 5000 इयर्स अगो उसके पहले थी वो ओरल रिसेप्शन में बट लिखी गई तब है राइट सो देयर आर सो मेनी डिफरेंट थिंग्स व्हिच आर देयर बट व्हिच वी डोंट नो अबाउट स्क्रीनशॉट देखो राइट So there is, you know, scriptures means it is mentioned about Srimad Bhagavatam in 1.34 about Gautam Buddha. Then it is mentioned about Chanakya in 12.1.11. Then it is mentioned about Emperor Ashoka in 12.1.12. Then it is mentioned about Jesus Christ also in Bhavishya Puran. It is mentioned about Prophet Muhammad also in Bhavishya Puran. Right. So there are so many different things, predictions in the Vedas, जो आप defeat नहीं कर सकते. जो लिखा हुआ as it is वो हुआ है. राइट तो आप देख रहे हो कि एडवांस कितना था देर वर सो मेनी डिफरेंट प्रिडिक्शंस दैट वर मेड एंड दैट हैज बिकम ट्रुथ मतलब ऐसे ही कोई अचानक से कोई आके नहीं बोला है चैतन्य महाप्रभु के बारे में लिखा था महाभारत में दैट इज ऑल्सो प्रूवन 500 ईयर्स अगो ही केम इन द नदिया डिस्ट्रिक्ट ऑफ वेस्ट बंगाल राइट सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो यू ऑल शुड लीड वेरी मतलब अटेंटिवली सुनना इसको काफी The Vedas are amongst the oldest religious scriptures known to mankind and are the source of India's spiritual and cultural heritage. At first glance, the multifaceted culture of the Vedas is a foreign and fascinating mystery to the Western eye. Yet upon deeper examination, we discover a wealth of philosophical, cultural and social values. India is renowned the world over for the practice of yoga, which increases one's mental and physical strength. However, this is only a fraction of what the Vedas can offer to a progressive... Well, just Vedas mein yoga ke baare mein likha hai, which the world is so much, you know, about mind space karke cap hai, which is getting billions of downloads and is a billion dollar industry altogether. Jo ki koi si Indian ne nahi bana, Silicon Valley ke kisi person ne bana hai. And wahan pe meditation ke baare mein, it is talking about. So, there are so many different things, yoga, meditation, Ayurveda. अगर इसके बारे में अगर सही से लिखा हुआ है तो बाकी सारी चीजें पागल तो नहीं हो ऋषिज की ऐसी लिख दिया मन किया उनका फेरीटेल लिखने का तो फेरीटेल मतलब इतना टाइम नहीं था उनके पास फेरीटेल लिखने के लिए अगर बाकी सारी चीजें उन्होंने सही से लिखी है तो और भी चीजें भविष्य भविष्य के बारे में पूरा सही से बताया तो और भी चीजें इट इज वर्थ स्टडिंग एंड अंडरस्टैंडिंग राइट दैट इज एट लीस्ट द पॉइंट आप बिलीव करो या ना करो लेकिन ये तो है कि ठीक है बाकी सारी चीजें सही बोली तो ये क्यों गलत बोलेंगे राइट Global community. India's culinary arts, music, natural. You know that traditional music is such, मतलब कथक और ये सारी चीजें, there is unbeatable things around there. मतलब ये सारी चीजें वो beat नहीं कर सकते, जो music है और कथक है और ये सब चीजों को लोग world से सीखने आते हैं यहाँ पे. Medicine and other sciences are only now becoming known to the West. Conceivably, the world's oldest. You can understand कि मतलब पहले के जो मंदिर थे वो इतने सालों सालों आज एक बिल्डिंग बनाओ आप 10-20 साल में उसके ऊपर सीलन पड़ जाती है हो जाता है देयर आर टेंपल्स आउट देयर दैट आर फ्रॉम एजेस एंड एजेस जो कब के बने हैं मतलब वो अभी तक एग्जैक्टली खड़े हुए अच्छे से कुछ नहीं टूटा है उसमें सब कुछ एज इट इज है सोचो क्या आर्किटेक्चर था क्या सिविल इंजीनियरिंग थी उस टाइम पे आज के सिविल इंजीनियर्स क्या है उसके सामने The Vastu Shastra predates and inspired the popular Chinese system of Feng Shui. The design of a temple, house, or workspace
has been proven to exert a considerable influence on one's well-being. The Vastushastra was compiled specifically to address this concern and offers practical architectural guidelines. This style of architecture mein bhi use hota hai agar aap architecture wale kisi mandir se baat karoge to. Sacred architecture has been implemented in the building of India's largest temples for ye jo aapko dikh raha hai usko kuch bolte hain main bhul gaya Rameswaram temple ya Shringam temple hai matlab ये कितने एजेस का बना हुआ है एज इट इज खड़ा हुआ है इतना डिटेल बनाया है इसका अगर आप ये डिटेल लिखने जाओगे ना हालत खराब हो जाएगी अगर किसी को आज भी बनाना पड़े इसका एक सेक्शन भी बनाना पड़े ना हालत खराब हो जाएगी आज के डेट में उसको बनाने में थाउजेंड्स ऑफ इयर्स कैलाश टेंपल वाज एग्जिस्टिंग उसको पूरा केव था वो सॉरी पूरा उसको ड्रिल करके उसको कार्व करके एक नीचे ग्राउंड में बनाया पूरा वो पूरा सोचो कितना ज्यादा मतलब कभी उसके बारे में अलग से डिस्कस करेंगे पूरा कैलाश टेंपल वाज माउंटेन को सॉरी माउंटेन को तराश के बनाया माउंटेन को खोदा है और माउंटेन को अंदर से पत्थर निकाले हैं माउंटेन को खोदना आसान नहीं है पहली बात और उसके अंदर इतना डीप पूरा औरंगाबाद में है कैलाश टेंपल आई थिंक इट इज सच अ मार्वेलस थिंग मतलब यूनेस्को साइट में आता है वो राइट सो ऑल दिस मतलब आज के जो आपके बुलडोजर है वो सब भी उसको नहीं चीर सकते मतलब इट इज वेरी डिफिकल्ट उस टाइम में सोचो कैसे करते थे वो लोग इतने टन्स ऑफ पत्थर कैसे उठा के लेके गए होंगे एक दूसरे से जगह पे इजिप्ट में जो पूरा खड़ा है पिरामिड वो कैसे बना होगा The sculptures adorning these temples reflect the development and accomplishments of one of man's oldest civilizations. They depict the struggles, failures, and successes of the men who made them the center of their lives. The sophisticated Vedic sciences of astrology, astronomy, cosmology, and metaphysics profoundly influenced the Greeks, Babylonians, and even contemporary scientists with their unparalleled knowledge. Ancient Vedic sages presented precise calculations a millennium before Copernicus, Galileo, Newton, and Einstein. So how educated were Indians which were diverted from putting faith? तो मैं आपको एक छोटा सा letter पढ़ाऊंगा from Lord Macaulay जिन्होंने बहुत सारे translations लिखे हुए हैं जो आज माने जाते हैं अच्छा जीसस के बारे में था तो जीसस के बारे में पूरा एक आर्टिकल है predicted in the Vedic literature by Stephen Knapp तो ये आप पढ़ सकते हो I can share you the link if anyone is interested okay so अब आप सोचोगे कि ठीक है ये सब था तो गया कहाँ पे right So you can read this letter by Lord Macaulay and Lord Macaulay was the one who devised the whole education system of India. जो आपको convent school system दिखता है कोलकाता से जो चालू हुआ था and everywhere it went. It was made for a reason. किसी ने कोई मेहरबानी के लिए नहीं किया था. So what he said is his words. कोई read करेगा? कोई जिन्होंने अब तक read नहीं किया या कुछ बोला नहीं अभी तक? Shubham? Yes, Shubham. I have traveled across the length and the breadth of India, and I have not seen one person who is beggar, who is thief such wealth, and I have seen in this country such high moral values, people of such caliber that I do not think we would have conquered this country unless we break the very backbone of this nation, which is her spiritual and cultural heritage. And backbone therefore... क्या लिखा है यहाँ पे? Backbone of this nation, cultural and spiritual heritage. Right. Therefore, I propose that we replace her old and ancient education system, her culture. For if the Indian thinks that all that is foreign, and English is good and greater than their own, they will lose their self-esteem, their native culture, and they will become what we want them—a truly dominated nation. क्यों बनाया एजुकेशन सिस्टम इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स डालने के लिए राइट सो दैट दे थिंक ऑल दैट इज फॉरेन एंड इंग्लिश इज गुड एंड ग्रेटर देन देयर ओन व्हाटएवर दे हैड इन द पास्ट उससे सबसे अच्छा है एंड दे विल लूज द सेल्फ एस्टीम
their native culture, and that will become what we want, a truly dominated nation. And then only they can, मतलब तभी राज कर सकते हैं. ये 1835 में लिखा हुआ है. यहाँ तक इतना स्ट्रॉन्ग नहीं हुए थे वो उस टाइम पे, इसने ये बोला था, राइट? सो दे वांटेड. अभी भी हम लोग इंटेलेक्चुअल स्लेव्स हैं. आप देखोगे, वी ऑलवेज बिलीव कि ठीक है, जो भी बाहर से, मतलब जब तक न्यूयॉर्क टाइम्स नहीं बोलेगा ना, मतलब अगर आप ये देखोगे वाईएन मीडिया के जो हेड है, मैं नाम भूल गया उनका, वो बता रही थी, उनका बहुत अच्छा स्पीच है, आप सुन सकते हो. तो बता रही थी कि अभी भी हमें क्यों वैलिडेशन चाहिए कि यार जब तक न्यूयॉर्क टाइम्स नहीं बोलेगा तब तक हम जो भी मान रहे हो सही नहीं है. क्यों आज तक ऐसा एक मीडिया चैनल इंडिया से नहीं निकला जो कि लोगों का परसेप्शन इंडिया के अराउंड बिल्ड करे एक वर्ल्ड लेवल पे? क्यों हम न्यूयॉर्क टाइम्स पे ही रिलाई कर रहे हैं? व्हाई इट इज नथिंग बट नथिंग. इसलिए वीओएन करके एक WION करके एक न्यूज चैनल है जो कि दैट इज ट्राइंग टू शेयर इंडियाज न्यूज फ्रॉम अ वर्ल्ड पर्सपेक्टिव. व्हाट इज इंडियाज ओपिनियन ऑन वर्ल्ड अफेयर्स? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीजें, मतलब बहुत सारी सटल चीजें हैं जो, मतलब विद टाइम विल अंडरस्टैंड, बट वी शुड अंडरस्टैंड कि यार बहुत सारी चीजें हैं जो कि हमें जिसके ऊपर वर्क अपॉन करना है. एंड धीरे धीरे उसके ऊपर काम चालू हुआ है इन द लास्ट फ्यू ईयर्स विद सम थिंग्स हैपनिंग इन द राइट वे. So, but you all are the leaders of tomorrow, and that is why you should understand that what is happening around and what is not happening. Right? It is very important. Okay. So, how educated were Indians? Were diverted from putting the Ved in the Vedas? I'll skip maybe this video because of the time. Early Indologists wished to control and convert the followers of Vedic, and although later in life he glorified the Vedas. Initially, Arthur Schopenhauer stated, they taught that the English educational system is superior. They intentionally culture. Thus, the actions of these Indologists seems to indicate that they were motivated by a racial bias. Right. So, वही है जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे पॉइंट के ऊपर, उसी के ऊपर ये वीडियो. तो आप लोग कभी डिटेल में आपको भेज सकते हो ये वीडियोस, बट अभी हम नेक्स्ट जाते हैं बिकॉज ऑलरेडी काफी टाइम हो गया. तो विजडम फ्रॉम भगवद गीता रेलेवेंस, ये यूएस की कांग्रेस वूमेन है टुलसी गबार्ड. आप इसका भी स्पीच पढ़ सकते हो, मैं भी स्किप करूंगा बिकॉज ऑलरेडी वी आर. अलोहा एंड नमस्ते. 2020 इज सर्टेनली अ ईयर दैट विल नॉट सून बी स्किप दिस वीडियो. यहां का स्पेसिफिक पार्ट में by Shri Krishna is full of transcendental wisdom that is as relevant today as it was 5,000 years ago when it was spoken. When we are blown here and there by the strong winds of change, when giant waves are crashing upon us, when we're feeling unsteady, lost, adrift, the Bhagavad Gita offers us guidance and hope. Looking at our problems through the prism of eternality, rather than merely identifying with our temporary material circumstances, gives us an anchor that offers great peace, purpose, and stability through even the most trying of times. May we all. Okay, so I'll just skip this. So there are a lot of axioms as we discussed in the starting. If we accept axioms in science, then why don't we accept Vedic axioms? मतलब axioms are some things which you have to believe. मतलब जैसे कि मैं आपको starting में बताया था कि point is a circle which has no radius. और अगर आपका point नहीं होगा तो आप line नहीं बना सकते हो, segment नहीं बना सकते हो, triangle नहीं बना सकते हो, rectangle नहीं बना सकते हो, कुछ नहीं बना सकते हो. We have to start from somewhere with some axioms to start with. कुछ हम लोग हमेशा let there be x, value of x is equal to this. तो कुछ ना कुछ हम लेट करके फिर ही आगे प्रूफ करते हैं. तो देर आर एग्जाम्स एज एग्जाम्स वाज देर इन साइंस, जब हमने उसको नहीं क्वेश्चन किया, देर आर सम वैदिक एग्जाम दैट वी शुड एक्सेप्ट. और द पॉइंट इज बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, अभी आप ध्यान से सुनना. देर आर टू टाइप्स ऑफ फेथ, वन इज रीजनेबल फेथ एंड वन इज ब्लाइंड फेथ. ब्लाइंड फेथ क्या होता है कि ठीक है मैं सुबह आरती कर रहा हूँ, बस मेरे को पापा ने बोला तो मैं कर रहा हूँ, बस कर रहा हूँ, मतलब दैट इज हैविंग नो रीजन, राइट? या फिर मतलब जो भी हमारे प्रीवियस उन्होंने बोला है, जस्ट मैं एज इट इज माने जा रहा हूँ, जस्ट एज इट इज माने जा रहा हूँ, कुछ उसका लॉजिक मैं उसके ट्राई करने का फाइंड नहीं कर रहा हूँ, कोई स्क्रिप्चरल रेफरेंस फाइंड करने का ट्राई नहीं कर रहा हूँ. बट इफ समथिंग इज लॉजिकल, सॉरी रीजनेबल फेथ क्या होता है कि ठीक है, आप लेट सपोज एक डॉक्टर के पास गया एक इंसान, ठीक है, और वो बोल रहा है कि मेरी ये बीमारी ना वहाँ पे डॉक्टर के पास जाने के से सही हो गई,
देन आप वहां पे उस डॉक्टर के पास जा रहे हो, आप डायरेक्टली उस डॉक्टर के पास नहीं जा रहे हो, और आप ये नहीं देख रहे हो कि उसने बस बोला, आप ये भी देख रहे हो कि यार उस डॉक्टर का MBBS डिग्री है कि नहीं, ठीक है। तो आपको एक तो फ्रेंड ने बोल दिया, और एक तो आपने देख लिया कि यार उसकी MBBS डिग्री भी है, राइट। सिमिलरली तब आप उस डॉक्टर के पास जाओगे, तब आप उसको ट्रस्ट कर सकते हो। बट अगर लेट सपोज आप ऐसे नहीं कर सकते ना कि ठीक है मेरे दोस्त बहुत अच्छा है, इसने MBBS नहीं किया है लेकिन बहुत अच्छी हार्ट सर्जरी करता है, आप वहाँ पे हार्ट सर्जरी नहीं करवाने जाओगे, राइट। बिकॉज यू नीड बोथ द थिंग्स, रीजनेबल फेथ होना चाहिए, किसी ने बोला भी होना चाहिए और कहीं पे लिखा भी होना चाहिए कि यार ही हैज द क्रेडिबिलिटी टू से इट और नॉट, राइट। सिमिलरली इन टर्म्स ऑफ स्पिरिचुअलिटी ऑल्सो ही शुड बी हैविंग द क्रेडिबिलिटी, क्या ये चीज वेदास में लिखा है कहीं पे शास्त्रास में लिखा है, या फिर ये अपने मन से बोल रहा है। अगर कोई भी ऑरेटर अगर कुछ बोल रहा है, इट शुड बी फ्रॉम द वेदास एंड स्क्रिप्चर्स। इफ इट इज नॉट, देन इट इज सेइंग हिज जस्ट ओपिनियन विच इज नॉट एट ऑल, मतलब इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, मतलब वो कुछ फायदा नहीं है, किसी का भी कुछ फायदा नहीं करेगा। सो लाइक द टीचर्स आर रिस्पॉन्सिबल कि वो जो बुक में लिखा है वो पढ़ाए, जो अपने मन में आ रहा है वो नहीं पढ़ाए। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। इसलिए काफी अभी हिंदुइज्म और ये सब पूरा इसलिए खराब हुआ क्योंकि हमने वो कभी स्क्रिप्चुरल के ऊपर पढ़ने का ट्राई नहीं किया। हमने डायरेक्टली भगवद गीता पढ़ना है, किसी और से पढ़ना है, लेकिन खुद भगवद गीता खुद भी पढ़ना है। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। सो ऐसे एग्जाम्स आर डिफरेंट डिफरेंट, राइट। आई मतलब जब हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर्स पढ़ते हैं तो आयोटा इज स्क्वायर रूट ऑफ -1, एक इमेजिनरी नंबर है, राइट। हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल इज ऑल्सो एन एग्जाम दैट कैनॉट बी प्रूव। लॉज ऑफ थर्मोडाइनमिक्स में जो एंट्रोपी वाला आता है दैट इज ऑल्सो एन एग्जाम, राइट, विच हैज मतलब वेरी लेस टू डू विथ मतलब दैट यू हैव टू मतलब बिलीव, अदरवाइज इफ यू डोंट बिलीव आगे आप चीजें नहीं पढ़ पाओगे, नहीं समझ पाओगे, राइट। सो देर आर इंस्टीट्यूशंस इन वैदिक नॉलेज। हम थोड़ा सा फटाफट अभी थोड़ा जाएंगे, ऑलरेडी हमने काफी लेट कर दिया, तो जस्ट बेयर विद मी फॉर 5 to 7 minutes, आई विल जस्ट समराइज एंड कंप्लीट एवरीथिंग। सो जैसे हमारे डिफरेंट डिफरेंट इंस्टीट्यूशन होते हैं, AICTE अप्रूव्ड इंस्टीट्यूशन होते हैं या फिर US में कुछ और होगा, राइट, उसी तरीके से देर आर 4 संप्रदाय जो हमने बात की थी, तो वैसे ही श्री संप्रदाय है, ब्रह्म संप्रदाय है, रुद्र संप्रदाय है एंड कुमार संप्रदाय है, जहां से आप नॉलेज ले सकते हो, दैट इज ऑथराइज्ड नॉलेज। The four sampradayas in which the Vedic wisdom has been carefully crafted over the years of acharyas or spiritual teachers till date, and वहाँ से उनके जो शिष्य थे उस तरीके से पूरा knowledge आ रहा है, right? And that should be maintained. जैसे श्री संप्रदाय में रामानुजाचार्य, साउथ में इफ यू गो रामानुजाचार्य इज वेरी फेमस, श्रीरंगम टेम्पल या फिर वो सब, तो रामानुजाचार्य इज द मेन आचार्य देयर इन दैट संप्रदाय। ब्राह्म संप्रदाय में माधवाचार्य इज देयर, रुद्र संप्रदाय में विष्णु स्वामी इज देयर, कुमार संप्रदाय में निम्बार्क स्वामी इज देयर, right? So there are, these are acharyas, and उनके भी disciples के disciples के disciples के disciples हुए। So originally, you know, मतलब अगर आप श्रीमद् भागवतम पढ़ोगे तो उसमें 1.1.1 first श्लोका में लिखा हुआ है तीने ब्रह्मा हृदय आदि कवय, वहाँ पे exactly लिखा हुआ है कि विष्णु और कृष्णा gave this knowledge to ब्रह्मा, and that knowledge is transferred from ब्रह्मा to नारद मुनि to नारद मुनि to next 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 करके ऐसा पूरा knowledge आता है। And अगर आप भगवत गीता एज इट इज पढ़ोगे तो दैट इज रिटन बाय श्रील प्रभुपाद हु इज द फाउंडाचार्य ऑफ इस्कॉन ऑल्सो। सो उन्होंने दैट ही ऑल्सो हैज गुरु, और उनके भी कोई गुरु थे, उनके भी कोई गुरु थे, तो ये वीडियो शॉर्ट में देखेंगे तो हमें समझ में आएगा। यू हैवंट गॉट टू मैन्युफैक्चर समथिंग, वी सिंपली रिपीट द वर्ड्स एंड द इंस्ट्रक्शन गिवन बाय द प्रीचर्स। कृष्णा इंस्ट्रक्टेड Brahma instructed Narad, Narad instructed Vyasdev instructed Madhyacharya, and in this way, then Madhavendra Puri, Ishwar Puri, Sri Chaitanya Mahaprabhu, then the six Goswamis, then the Srinivasa Acharya, Kaviraj Goswami, नरोत्तम दास ठाकुर, विश्वनाथ चक्रवर्ती, जगन्नाथ दास बाबाजी, भक्ति विनोद ठाकुर, गौर किशोर दास बाबाजी, भक्ति सिद्धांत सरस्वती, एंड देन वी आर डूइंग द सेम थिंग, देयर इज नो डिफरेंस। दैट इज द स्पेसिफिक प्रोसीजर ऑफ द कृष्ण कॉन्शियस, राइट। सो basically it should be in a disciplic succession. If it is just coming out of whimsically from yourself, then that knowledge is not okay, that knowledge is not perfect.
So 5,000 years ago, Vedvyaji, a literary incarnation of God, recorded all the Vedas in writing, because before that, everything was in words, just said as a Shruti, right? And I encourage that you should have questions at the end of the day, at the end of the session, and we'll, jisko bhi agar questions puchne, hum last minute discuss kar sakte, and we'll try to answer this. Vedic knowledge, mein there is Shruti, Smriti. There are two types of Vedic knowledge. One which is Shruti, directly said by the God, right? Which and there are some Smriti, which are wordings, jinhone sages ne kisi us cheez ko likha hua hai, right? So Shruti mein Ved aate hain, Upved aate hain, Vedang aate hain. There are mantra, siksha, kalpa, vyakaran, nikruti, shand, Vedant, Mimamsa. There are different types of philosophies also, darshans, which we say. Right? Ek darshan wo hota hai jo aap directly karte ho apne aankh se, ek darshan hota hai philosophy. So if we have the right philosophy, then we can see the things with the right vision also. Agar hum hamare paas pehle hame wahi hai ki pehle hame kaan se sunna hai aur sunne ke baad fir usko us tarike se dekhne ka, then we'll able to see the things as it is in reality. If we don't know about those things prior and hum usko dekhenge, let's suppose aap koi mast cheez ko dekh rahe ho lekin aapko uske bare mein pata nahi, aap usko relish nahi kar paoge utna us tarike se. Right, and there are different types of smrutis also, tamasik, rajasik. There are Srimad Bhagavatam likha hai fir last mein, jo pure Vedas ka nichod mana jata hai, uske baad fir Bhagavad Gita, which is said to be the whole summum and bonum of all the Vedic knowledge. Agar aapko kuch bhi padhna hai, agar kuch bhi aap nahi pad sakte ho, bas at least itna padh lo, kyunki these are 1,00,000, one lakh, bahut acha khasa number hai, matlab I don't remember, bahut sare zyada verses hai, matlab agar aap let's say 100 years, 100 lifetime bhi agar aap janam loge hain 100 saal ka, fir bhi aap padh nahi paoge, itna zyada hai. It is 1,00,000 verses to be exact, itne sare verses likhe hue hain Vedic scriptures mein, and there are so many things, but how many people know about at least one shloka in Bhagavad Gita also? So that is the thing. So hame try karna chahiye ki we understand all these things at least jitna thoda sa Sunday ko aake ek do ghante mein thoda sa jitna bhi samajh mein aa raha hai usko samajh ke usko life mein thoda apply karne ke, so that as a spirit soul we try to do things and you know, see things in a different perspective and try to understand ki what is the constitutional position of this soul and what this soul has to do at the end of the day. All these things we'll understand aur aage ke sessions mein hum thoda detail mein samjhenge. ठीक है, सो जैसे कि वो सिक्स ब्लाइंड मैन से आया, अगर उसको उनको कैसे समझेगा, अगर एक वाइज पंडित आके उनको बता देगा कि यार ये पूरा हाथी है, तुम जो देख रहे हो ये बस एक पार्ट ऑफ द पिक्चर है, देन दे विल अंडरस्टैंड. तो सुनने से उसको सही से समझ में आया, बट देखने से, सेंस परसेप्शन करने से या फिर अनुमान लगाने से ही वुड नॉट गेट द राइट नॉलेज. दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो पार्ट ऑफ ट्रूथ एंड दिस इज द फुल ट्रूथ. Right, so this is the summary. Three ways of gaining knowledge: pratyaksh praman, anuman praman, shabd praman. Pratyaksh praman mein humne dekha four defects kya hote hain, anuman praman mein humne dekha mistakes in science kya, aur uski wajah se kitne sare half knowledge kitna dangerous ho sakta hai, kitne sare wo rats wala humne dekha. Uske baad shabd praman dekha humne ki inductive versus deductive knowledge, ki agar aapko pata karna ho who is your father, you will understand it from your mother, and Vedas is like our mother, and there are four sampradayas through which we can understand the knowledge, and that is it, right? So that was majorly it. I think agar kisi ko kuch questions hai, then we can probably discuss at the end, or probably will end the session. Thank you for being a very patient audience. I hope ki zyada nahi ho gaya ho kisi ko. First of all, I would like to ask all the gathered members, if they have any query or any kind of question, please feel free to share it. Because it's good that if you come up with the questions, we can also come up with the observation that you might have heard something. So any questions, any kind of queries, so please come up with it. कोई भी आपको कुछ भी controversial लगा या फिर आपको लगा कि यार TKS में और detail चाहिए, you need to understand more about it, I can send you references from different places, because obviously you cannot have everything in 2 hours of a session. So you would need some clarifications anywhere. We can probably send some references around that part to understand more in detail about those things.